ವೃಂದಕ್ಕೆ ಕಲಿಯುಗ ಪಾವನ ಹರಿನಾಮ ಸಂಕೀರ್ತನಕ್ಕೆ ನಿರಂತರಾಜ್ ಶ್ರೀಮದ್ ಭಾಗವತಂ ಕೀ ನಿತಗಾರ್ ಪ್ರೇಮಾನಂದೇ. ಅಜ್ಞಾನತಿಮಿರಾಂಧಸ್ಯ ಜ್ಞಾನಾಂಜನಶಲಾಕಯಾ ಚಕ್ಷುನೀಲಿತಂ ಯೇನ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಚೈತನ್ಯ ಮನೋವೇಷ್ಟಂ ಸ್ಥಾಪಿತಂ ಯೇನ ಭೂತಲೇ ಸ್ವಯಂ ರೂಪ ಕದಾ ಮಹ್ಯಂ ದದಾತಿ ಸ್ವಪದಾಂತಿಕಂ. ವಂದೇಹಂ ಶ್ರೀ ಗುರೋ ಶ್ರೀಯುತ ಪದಕಮಲಂ ಶ್ರೀ ಗುರುನ್ ವೈಷ್ಣವಾಂಶ್ಚ ಶ್ರೀರೂಪಂ ಸಾಗ್ರಜಾತಂ ಸಹಗಣ ರಘುನಾಥಾನ್ವಿತಂ ತಂ ಸಜೀವಂ ಸಾದ್ವೈತಂ ಸಾವಧೂತಂ ಪರಿಜನಾ ಸಹಿತಂ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯದೇವಂ ಶ್ರೀರಾಧಾ ಕೃಷ್ಣಪಾದಾನ್ ಸಹಗಣಲಲಿತಾ ಶ್ರೀ ವಿಶಾಖಾನ್ವಿತಾಂಶ್ಚ. ನಮೋ ವಿಷ್ಣುಪಾದಾಯ ಕೃಷ್ಣಪ್ರೇಷ್ಠಾಯ ಭೂತಲೇ ಶ್ರೀಮತೇ ಭಕ್ತಿವೇದಾಂತಸ್ವಾಮಿನಿತಿ ನಾಮಿನೇ. ನಮಸ್ತೆ ಸರಸ್ವತೇ ದೇವೇ ಗೌರವಾಣಿ ಪ್ರಚಾರಿಣೇ ನಿರ್ವಿಶೇಷ ಶೂನ್ಯವಾದಿ ಪಾಶ್ಚಾತ್ಯ ದೇಶತಾರಿಣೇ. ನಮೋ ಮಹಾಬದನ್ಯಾಯ ಕೃಷ್ಣಪ್ರೇಮ ಪ್ರದಾಯತೆ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ನಾಮ್ನೇ ಗೌರತ್ವಿಷೇ ನಮಃ. ಹೇ ಕೃಷ್ಣ ಕರುಣಾ ಸಿಂಧೋ ದೀನಬಂಧೋ ಜಗತ್ಪತೆ ಗೋಪೇಶ ಗೋಪಿಕಾ ಕಾಂತ ರಾಧಾ ಕಾಂತ ನಮಸ್ತುತೆ. ತಪ್ತ ಕಾಂಚನ ಗೌರಾಂಗಿರಾಧೇ ವೃಂದಾವನೇಶ್ವರೀ ವೃಷಭಾನುಸುತೆ ದೇವಿ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಹರಿಪ್ರಿಯೇ. ವಾಂಚಾಕಲ್ಪತರುಭ್ಯಶ್ಚ ಕೃಪಾಸಿಂಧುಭ್ಯ ಏವ ಚ ಪತಿತಾನಾಂ ಪಾವನೇಭ್ಯೋ ವೈಷ್ಣವೇಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ಜಯ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಶ್ರೀ ಅದ್ವೈತ ಗದಾಧಾರ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಗೌರಭಕ್ತವೃಂದ. ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರೇ ಹರೇ, ಹರೇ ರಾಮ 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 ಹರೇ ಹರೇ. ಓಂ ನಮೋ ಭಗವತೆ ವಾಸುದೇವಾಯ. ಓಂ ನಮೋ ಭಗವತೆ ವಾಸುದೇವಾಯ. ಓಂ ನಮೋ ಭಗವತೆ ವಾಸುದೇವಾಯ. ನಾರಾಯಣಂ ನಮಸ್ಕೃತ್ಯ ನರಂ ಚೈವ ನರೋತ್ತಮಂ ದೇವೇಂ ಸರಸ್ವತಿಂ ವ್ಯಾಸಂ ತತೋ ಜಯಂ ಉದೀರಯೇ. ನಷ್ಟಪ್ರಾಯೇಷು ಭದ್ರೇಷು ನಿತ್ಯಂ ಭಾಗವತ ಸೇವಯಾ ಭಗವತ್ಯುತ್ತಮ ಶ್ಲೋಕೇ ಭಕ್ತಿರ್ಭವತಿ ನೈಷ್ಠಿಕಿ. ಕೃಷ್ಣಾಯ ವಾಸುದೇವಾಯ ದೇವಕೀ ನಂದನಾಯ ಚ ನಂದಗೋಪಕುಮಾರಾಯ ಗೋವಿಂದಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ಆಹುಶ್ಚತೆ ನಲಿನನಾಭ ಪದಾರವಿಂದಂ ಯೋಗೇಶ್ವರೈರ್ ಹೃದಿ ವಿಚಿಂತ್ಯ ಮಗಾಧ ಬೋಧೈ ಸಂಸಾರ ಕೂಪ ಪತಿತೋ ತರಣಾವಲಂಬಂ ಗೇಹಂ ಜುಷಾಮಪಿ ಮನಸಿ ಉದಿಯಾತ್ ಸದಾನಃ. ಆಹುಶ್ಚತೆ ನಲಿನನಾಭ ಪದಾರವಿಂದಂ ಯೋಗೇಶ್ವರೈ ಹೃದಿ ವಿಚಿಂತ್ಯ ಮಗಾಧ ಬೋಧೈ
సంసార కూపపతితో తరణావలంబం దేహం దుషామపి మనసి ఉదయాత్ సదానః. ఆవుష్యతే నలిన నాభ పదారవిందం యోగేశ్వరైర్విదితమగాదబోధే. ఆహుశ్చతే నలిన నాభ పదారవిందం మాత. ఆహు గోపి ఉన్నే కహా తథా తే తుమారా నలిన నభ నభరి కాదు నలిన నాభ కమల్కి ఫూల్ జైసి నాభి వాలే హే భగవాన్ పద అరవిందం చరణ కమలంకు యోగ ఈశ్వరై బడే బడే యోగియన్ ద్వారా హృది హృదయ కే భీతర్ విచింత్యం ధ్యాన కర్ణ యోగ్య అగాధ బోధై జో ప్రకాండ దార్శనిక తే సంసార కూప ఈ సంసార రూపీ అంధేరే కుయే మే పతిత గిరే హోంకే గిరే హోంకో ఉత్తరణ ఉద్ధారకోంకే అవలంబం ఏకమాత్ర ఆశ్రయకో గేహం పారివారిక మామలే జుషాం లగే హుకే అపి యద్యపి మనసి మనోమే ఉదయాత్ ఉదిత్ హో సదా సదైవ నహ హమారే. గోపియా ఇస్ ప్రకార బోలి హే కమలనాభ ప్రభు ఆప్కే చరణ కమల ఉన్ లోగోం కే లియే ఏకమాత్ర శరణ హ జో భౌతిక సంసార రూపీ గహరే కుయే మే గిర గయే హ ఆప్కే చరణం కి పూజా తథా ధ్యాన బడే బడే యోగి తథా ప్రకాండ దార్శనిక కర్తే హ హమారీ యహీ ఇచ్ఛా హ కి యే చరణ కమల హమారే హృదయం కే భీతర్ ఉదిత్ హో యద్యపి హమ్ సభీ గృహస్థ కార్యం మే వ్యస్త రహనే వాలీ సామాన్య ప్రాణీ మాత్ర హ. తాత్పర్య ఇస్ శ్లోక కే శబ్దార్థ ఈ శ్లోకే శబ్దార్థ తథా భావార్థ శ్రీల ప్రభుపాద కృత్ శ్రీ చైతన్య చరితామృత్ మధ్య లీల మే ఆ శ్లోకంకి అంగ్రేజీ పాటకి అనుసార హ శ్రీల ప్రభుపాదకి గోపియా జిస్ ఈర్ష్యాకి ముద్రా మే ఏ ఆదరపూర్ణ వాక్య చలపూర్వక్ కహతీ హ ఉస్కా ఉద్ఘాటన కర్తే హుయే శ్రీల విశ్వనాథ చక్రవర్తి ఠాకూర్ ఉనికి కథనకు ఇస్ ప్రకార దేతే హ హే ప్రభు హే ప్రత్యక్ష పరమాత్మా హే జ్ఞాన్ హే జ్ఞానోపదేశకం కే ముకుట్మణి గర్ సంపతి తథా పరివార్ కే ప్రతి హమారీ అత్యధిక అనురక్తి సే ఆప్ బలిభాంతి అవగత హ ఇసిలియే ఆప్నే హమారే అజ్ఞాన కో దూర్ కర్నే కే లియే పహలే ఉద్ధవ్ కో భేజా తా ఔర్ అబ్ వహీ కార్య స్వయం కియా హ ఇస్ తరహ ఆప్నే హమారే హృదయ కీ మలినతా దూర్ కర్ ది హ ఫలస్వరూప హమ్ అప్నే ప్రతి ఆప్కే శుద్ధ ప్రేమ కో సమజ్తే హ జో హమారే మోక్ష కే అతిరిక్త ఔర్ కిసి ఉద్దేశ్య సే నహీ హ లేకిన్ హమ్ అజ్ఞానీ గ్వాలినే హ
भला यह ज्ञान हमारे हृदयों में किस तरह स्थिर बना रह सकता है। हम आपके उन चरणों का स्थायी रूप से ध्यान भी नहीं कर पाती जो ब्रह्म जैसे महात्माओं के लिए आपके साक्षात्कार के लक्ष्य हैं। आप हम पर कृपालु हो और ऐसा करें कि हम आप में अपने को किंचित मात्र एकाग्र कर सकें। हम अब भी अपने कर्मफल भोग रही हैं, अतएव हम आपका ध्यान कैसे कर सकती हैं जो महान योगियों के भी लक्ष्य हैं। ऐसे योगी अपार बुद्धिमान होते हैं, किंतु हम तो दुर्बल मन वाली स्त्रियां हैं। आप कुछ ऐसा करें जिससे भौतिक जीवन के इस गहरे कूप से हम उबर सकें। तो ये लंबा तात्पर्य है, सिर्फ में एक पहले का पहला पैरा पढ़ लिया मैंने। देखिए सुंदर श्लोक है, आहु च ते नलिन नाभ पदारविंदम। ये कमल जैसे नाभि वाले भगवान आपके पद अरविंद का मतलब है कमल के बराबर आपके जो पांव हैं वो ही आश्रय है सब जीवों के लिए। और योगेश्वरी का मतलब है बड़े बड़े योगी लोग जो अपने हृदय में आपके ऊपर ध्यान लगाते हैं। और अगाध बोधे का मतलब है जिनका ज्ञान समुद्र के बराबर है, अगाध बोधे ही। और वो दोनों लोग विचिंत्यम आपके बारे में हमेशा स्मरण करते हैं ज्ञान की मुद्रा में। और संसार कोप पतितोत्तरणावलंबम, उसका मतलब है संसार कोप में पतित लोगों का आप ही अवलंबन हो, आपके ऊपर भी वो लोग आश्रित हैं। अगर आप छोड़ देंगे तो वो डूब जाएंगे संसार में, लेकिन आपके पद कमल उन लोगों को पकड़ कर रखा है। इस तरह बताते हैं, ये हम जुशाम, हम लोग घर के कामकाज में पड़े हैं, दुनियादारी लोग हैं, संसारी हैं। अपि का मतलब है फिर भी हमारे मन में इच्छा है कि मनसी उदयात सदान, आपकी यही पदकमल हमारे मन में इसका उदय हो सदा काल के लिए, हमेशा के लिए। ऐसे प्रार्थना करती हैं गोपियाँ। इस तरह भागवत में बताया गया है अनेक स्थानों में कि भगवान की पदकमल हमारे हृदय में उदय हो। ये बात ब्रह्मा जी भी बोलते हैं, ये तो त्वदीय चरणाम्बुजकोश गंधम जिग्रंथि कर्ण विवरैर श्रुतिवातनीतम भक्त्या गृहीत चरण परया च तेषां नापैषिनाथ हृदयां बुरुहात् स्वपुंसाम। ब्रह्मा जी बोलते हैं कि भगवान के जो दो पदकमल हैं उसके ये तो त्वदीय चरण अम्बुज कोश गंधम, कोश का मतलब है वो चरण, दोनों चरण कमलों के बीच में जो स्थान है थोड़ा छिद्र है स्थान है, उधर से सुगंध निकल रहा है। और भगवान के पदकमलों की गंध जो है सुगंध, बोल रहे हैं कि जिग्रंति है, उसको सूंघते हैं भक्त लोग कैसे, कर्ण विवरय कान के द्वारा। आप लोग क्या कान के द्वारा सूंघते हो, कैसे सूंघते हैं इस दुनिया में हम नाक से, लेकिन इधर भगवान के पदकमलों की सुगंध अगर आपको प्राप्त करना है तो कान के द्वारा प्राप्त करना पड़ेगा। ऐसे बोलते हैं जिग्रंति कर्ण विवरय श्रुति वातनीतम बोलते हैं। श्रुति का मतलब है वैदिक ग्रंथों को श्रवण करके, जैसे गीता भागवत को सुनकर श्रवण करके भगवान की पदकमलों की सुगंध प्राप्त होगा भक्त को, ऐसे बताते हैं। भक्त्या गृहीत, गृहीत का मतलब है पकड़ लेना, जो भगवान के इस तरह पदकमलों को पाकर पकड़ लिया हो। भक्त्या गृहीत चरण परया च तेषां, जो भक्त तीन गुणों से ऊपर उठ गए हैं भगवान के पदकमलों को पकड़कर, ना पैसे ना तो हृदयाम बुरहत स्वपुंसाम, उनके हृदय कमल में भगवान के पांव जब कड़ा हो जाता है वो भक्तों के हृदय कमल को कभी नहीं छोड़ता है, हमेशा के लिए भगवान के पदकमल उनके हृदय में रहता है, ऐसे ब्रह्मा जी बताते हैं। तो इस तरह भगवान के पदकमलों को हृदय में धारण करने की बात उधर भी इस तरह ब्रह्मा जी कहते हैं। और चैतन्य चरितामृत में एक श्लोक है,
जिधर बताया गया है कि कृष्ण पाद पद्म गंध, ऐसे एक लाइन आता है, कृष्ण के पाद पद्म के गंध को जिस भक्त ने प्राप्त कर लिया वो इस दुनिया के भौतिक आसक्तियों के साथ उसका कुछ भी लेना देना नहीं है उसको, और दुनिया की जो बड़ा इस दुनिया में लोग भाग दौड़ कर रहे हैं क्षणिक सुख के लिए, पैसे इकट्ठा करने के लिए, दुनिया में कुछ नाम यश पाने के लिए, उन चीज़ों से लेश मात्र भी उन चीज़ों से कुछ लेना देना नहीं है उस भक्त को जिसने कृष्ण के पाद पद्म गंध को प्राप्त कर लिया है। ऐसे नित्यानंद प्रभु के संबंध में, नित्यानंद प्रभु के भक्तों के अनुयायी के संबंध में एक बात आता है चैतन्य चरितमृत में, आप पढ़ेंगे ऐसे कृष्ण पाद पद्म गंध, इसका मतलब है भगवान के पद कमल के सुगंध को अगर भक्त ने प्राप्त कर लिया हो, नहीं तो अपने हृदय में चित्त में भगवान के पद कमलों को धारण कर लिया हो, ऐसे भक्त लोग संसारी संसार के इंद्रिय तृप्ति से, इंद्रिय तर्पण से ऊपर उठकर सदाकाल के लिए आनंदमय स्थिति में डूबे रहते हैं, हमेशा उनका चित्त प्रसन्न चित्त होता है, किसी भी तरह का दुख नहीं है, किसी भी तरह का अभाव नहीं है, किसी की तरह का आकांक्षाएं नहीं है, और उनके हृदय में तृप्ति है, संतुष्टि है, आनंद है, और भगवान की भक्ति को बहुत आनंद से वो करते हैं। जैसे अगर एक माता को, माता कभी नहीं बोलेगी कि बच्चे को, अरे बच्चे कितने बार मैंने तुमको आलिंगन दिया, तुमको चुंबन दिया, वो काउंट करके नहीं बताएगी मैंने 4 चुंबन दिया, 5 आलिंगन दिया तुमको, अभी शांत रहो, ऐसे नहीं बोलेगी, उसका गिनती नहीं रखती है वो है। इस तरह भक्त लोग भी भक्ति करते समय कभी बोलते नहीं कि मेरा इतना अटेंडेंस हुआ है, मैंने ये सेवा किया है, वो सेवा किया है, वो बोलेंगे सेवा क्या, सेवा ही प्राण है हमारा, भक्त के लिए सेवा ही प्राण है, वो कैलकुलेशन नहीं करेंगे वो क्योंकि भगवान की भक्ति, भगवान की सेवा इत्यादि करना भक्त के लिए इतना स्वाभाविक है जैसे श्वास लेना है। कोई नहीं बोलेगा देखो आज इतना श्वास लिया मैंने, इतना बड़ा काम किया है, कोई बोलेगा आज सुबह से लेकर अभी तक इतना 500 श्वास हो गया, कोई बोलेगा ऐसे है? इस तरह भगवान की भक्ति भी जब भगवान के पद का मतलब प्राप्त हो गया किसी के भक्त के हृदय में, उसको सेवा की गिनती नहीं रखेगा वो, उसको सेवा ही प्राण है, भगवान की भक्ति ही प्राण है उसको। तो इसका मतलब क्या है, हम कैसे भगवान के पद कमलों को अपने हृदय में प्राप्त करें, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ये भगवान की कृपा से ही होता है। इसलिए गोपियाँ बोलते हैं कि हालांकि हम गृहस्थी संसार में पड़े हैं, इसलिए हो सकता है कि आप हमको नकार दोगे, आप योगियों को ज्ञानियों को शायद आप स्वीकारोगे, ऐसा मत कीजिए, अगर आप हमको छोड़ देंगे तो हमारा आश्रय क्या है, और क्या होगा हमारा आश्रय, हम तो ये कूप में अंधक कूप में पड़ जाएंगे। इस तरह गोपियाँ एक नम्र भावना से प्रार्थना कर रही हैं, और इसी तरह ये भी कुंती महारानी भी प्रार्थना करती है, तथा परमहंसानाम मुनीनाम अमलात्मनाम भक्ति योग विधानार्थम कथम पश्येम हि स्त्रियः। हे भगवान, आपके अनुभव कौन कर सकता है, जो अमल आत्माएँ हैं जिनके चित्त एकदम शुद्ध है, और बड़े बड़े ऋषि मुनि जो शास्त्र को पढ़कर आपके आपके आपको प्राप्त करने के लिए तपस्या करके आपको प्राप्त किए हैं, हम तो ये साधारण स्त्री है बोलती है, कदम पश्चिम में ही स्त्री है, मैं तो एक साधारण स्त्री हूँ, मैं कैसे समझ पाऊँगी आपको। तो ये मनोभावना जो है कुंती की और गोपियाँ की, ये सही मनोभावना है भगवान के पद कमलों को प्राप्त करने का तरीका, क्योंकि जो भक्त इस तरह भगवान के भक्ति में पेश आते हैं, भगवान उन भक्तों के भक्ति से प्रेरित होकर आकर्षित होकर उन भक्तों से पकड़े जाते हैं भगवान, और सदा काल के लिए भगवान उनके हृदय में विराजमान होते हैं, रहते हैं ऐसे। इसके एकदम विरुद्ध कुंती महारानी बोलती है, कौन कौन लोग भगवान को देख नहीं पाते हैं। जैसे आप देखेंगे शुरुआत में कुंती बोलती है, नमस्य पुरुषम तो आद्यम, उस श्लोक में हे भगवान आपको मैं नमस्कार करती हूँ,
आप पुरुष हैं, भगवान बोलते हैं इस दुनिया में इतने पुरुष हैं, सिर्फ मेरी नमस्कार क्यों करती हो? बोलते हैं आद्यम, अरे तुम आदि पुरुष हो, बोलते हैं। तो भगवान बोलते हैं जीवात्माएं भी आदि है, क्योंकि बोलते हैं ना अजो अजो नित्य शाश्वत ओयम पुराणो नहान्यते हन्य माने शरीर। जीवात्माएं भी अनादिकाल से हैं, आदिकाल से हैं, अनंत काल तक रहेंगे। तो भगवान बोलते हैं मैं आदि पुरुष बोल रहे हो, वो भी आदि हैं जीवात्माएं भी। तो बोलते हैं नहीं नहीं आप ईश्वर हो। नमस्ये पुरुषम तु आद्यम ईश्वरम, बोलते हैं। तो भगवान बोलते हैं इंद्र चंद्र वर्ण वायु उनको भी लोग ईश्वर मानते हैं, उनकी भी पूजा करते हैं। नहीं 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 तुम ईश्वर हो, प्रकृते परम, बोलती है। ईश्वरम प्रकृते परम, इस प्रकृति से आप परे हो, लेकिन ये सब 33 कोटि देवता प्रकृति के अंदर हैं, लेकिन आप प्रकृति के ऊपर हो, ऐसे बताते हैं। तो उसके बाद भगवान कुछ बोल नहीं पाते हैं, अभी तो पकड़े गए अभी। तो उसके बाद आगे बोलती है अलक्ष्यम सर्वभूतानाम अंतर्बहिरवस्थितम। लेकिन भगवान आप लोगों को दिखाई नहीं देते आसानी से। अलक्ष्यम सर्वभूतानाम, सब जीवात्माएं समझ नहीं पाते हैं आपको। अंतर्बहिरवस्थितम, आप सबके हृदय में अंतर्यामी हो और बाहर अभी रथ में भी बैठे हो अभी द्वारका जाने के लिए, फिर भी जीव आपको देख नहीं पाते हैं। तो भगवान तब पूछ रहे हैं कुंती मानिनी को, क्या बोल रही हो आप, तो मुझे देख रही हो अभी, है ना? आप क्यों बोलते हो कि बाकी लोग भी मुझे देख रहे हैं, मैं इधर ही बैठा हूँ, आप क्यों बोल रही हो कि मैं लोग देख नहीं सकते हैं मुझे? क्या मैं ब्रह्म है क्या, ब्रह्म ज्योति है क्या? तो वो बोलती है नहीं नहीं ज्ञानी लोग ब्रह्म ज्योति के ऊपर ध्यान लगाकर ब्रह्म को भी देख लेते हैं। क्या मैं परमात्मा हूँ क्या, भगवान पूछते हैं। वो बोलती है नहीं, परमात्मा की उपासना करने वाले ध्यानावस्थित तद्गतेन मनसा पश्यन्ति यम योगिनो, योगी लोग ध्यान लगाकर परमात्मा को भी पकड़ लेते हैं। तो भगवान पूछते हैं तो मैं कौन हूँ? बोलते हैं कि आप ऐसे भगवान हो जो आसानी से लोगों से देखे नहीं जाते। तो भगवान पूछते हैं कि तुम तो देख रही हो, क्यों बोल रही हो कि मैं लोग ने देख नहीं सकते? तो वो बोलती है मैं कारण बताऊंगी। माया जब निकाच्छन्नम अज्ञादोक्षजम अव्ययम न लक्ष्य से मूढ़ दृशा नटो नाट्य धरो यथा, बोलती है कि माया डक दिया है आपको, इसलिए लोग देख नहीं पाते हैं। तो भगवान पूछते हैं अच्छा बोल रही हो कि मैं माया से डक गया हूँ, ऐसे पूछ रहे हैं भगवान। तो कुंती बोलती है नहीं नहीं आपको माया कैसे डक सकती है, माया हम लोगों के आंखों को डक दिया है। जैसे आसमान में बादल के एकदम ऊपर सूर्य चमकता है, लेकिन बादल होने के कारण हम लोग सूर्य को देख नहीं पाते हैं। ये त्रुटि हमारे आंखों में है, सूर्य में नहीं है। सूर्य तो प्रकाशमान है आसमान में एकदम ऊपर, लेकिन बादल बीच में है, इसलिए हम देख नहीं पाते हैं। माया जब निकाच्छन्नम अज्ञा का मतलब है जो अज्ञानी, हम लोग अज्ञानी लोग हैं, और आप अधोक्षज हैं। अधोक्षज का मतलब है जो इंद्रियों से परे हैं, क्योंकि आपका सच्चिदानंद विग्रह है। हम अपने चर्म चक्षु से आपको कैसे देख पाएंगे, हम आपको पकड़ नहीं सकते हैं इससे। और हमारे चर्म चक्षु माया रूपी बादल से ढका हुआ है, इसलिए हम आपको देख नहीं पाते हैं। माया जब निकाच्छन्नम अज्ञादोक्षजम अव्ययम न लक्ष्य से मूढ़ दृशा। मूढ़ दृश्य का मतलब है जो लोगों का दृष्टि नष्ट हो गया है, वो ठीक तरह से सत्य को देख नहीं पाते हैं। तो इसलिए हम लोग आपकी असली स्थिति को हम देख नहीं पाते हैं। तो एक उदाहरण दे रही है, नटो नाट्य धरो यथा, जैसे एक कोई भरतनाट्यम नहीं तो ये जो नाट्य करने वाली स्त्री होती है वो अभिनय करती है, हाथ पैर हिलाती है, कुछ अलग अलग अभिनय दिखाती है अपने आँखों से, अपने हाथ से, जैसे तो इस तरह का अभिनय को देखकर जनता समझता नहीं वो क्या अभिनय दिखा रही है, जब तक आपको मालूम नहीं है तो अभिनय को देखकर। जैसे कभी कभी एक ही लड़की डांस जो करती है वो यशोदा का भी भूमिका निभाती है, कृष्ण का भी करती है, तो उधर खड़े होकर यशोदा का भूमिका निभाएगी, इधर खड़े होकर कृष्ण का भूमिका निभाएगी वो।
वो कृष्ण बोलते हैं यशोदा को, मैया मैंने माखन चोरी नहीं किया है, ऐसे ऐसे बोलते हैं, मैंने किया नहीं है। तो यशोदा बोलते हैं कि देखो ऊपर से तुमने उतारा है नीचे। तो भगवान उसको बोलते हैं, मैं इतना कूद भी मारने के बाद भी पकड़ा ना, पकड़ में नहीं आता वो, आप क्यों बोलती हो कि मैंने निकाला उसको। मैया थोड़ा बुद्धि लगा कर सोचो, इतना दूर कैसे पहुँच पाऊँगा मैं। तो यशोदा वापस जाकर पूछती है बाकी अन्य गोपियों को, आप लोग क्यों ऐसे बोलती हो कि मेरे खाना ने माखन की चोरी की। तो इस तरह के नाटक जब करते हैं, जब तक आपको कथा मालूम नहीं है तो अभिनय को देखकर आप समझ नहीं पाएंगे क्या चल रहा है स्टेज में, है ना। इस तरह आप भी इस दुनिया में अवतरित होकर लीला करते हो, लेकिन आपकी लीला को जनता समझ नहीं पाता है। कोई सोचते हैं कृष्ण बड़े राजनीतिक थे, कोई सोचते हैं कृष्ण बड़े षड्यंत्र रचाने में बड़े बुद्धिमान थे, कोई कोई सोचता है कृष्ण को वैश्य बुला रहा है, कोई कोई बुला रहा है क्षत्रिय करके, हे वसुदेव के पुत्र हैं इसलिए क्षत्रिय है, कोई बोलता है अरे नंद बाबा के पुत्र हैं इसलिए वैश्य है। हे भगवान आप वैश्य भी नहीं हो क्षत्रिय भी नहीं हो, आप परम सत्य हो, लेकिन साधारण जनता जानता नहीं आपको, मूर्ख हैं। कोई कोई मूर्ख सोच रहे हैं कि देखो वो इतने गोपियों के साथ नाच रहा है, स्त्री लंपट है, ऐसे कुछ लोग सोच रहे हैं आपके बारे में। और आप युद्ध को छोड़कर भागते हो, उसको देखकर लोग बोलते हैं अरे देखो डरपोक युद्ध छोड़कर भाग रहा है, ऐसे जरासंध ने चिल्लाया ऐसे। लेकिन जरासंध को भगवान ने 17 बार हार दिया था, हरा दिया था ना भगवान ने ऐसे। तो इस तरह लोग आपके अलग अलग क्रियाओं को देखकर समझ नहीं पाते हैं आपकी असली स्थिति को, इस तरह से कुंती माने बता रही है। तो भागवत में बताया गया है कि लोग भगवान को देख क्यों नहीं पाते हैं, ये कारण दिया है कि अपने अपूर्ण इंद्रियों से हम लोग भगवान को समझना देखना चाहेंगे तो समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि अपूर्ण इंद्रियों में त्रुटियां हैं, 4 त्रुटियां आप लोग जानते ही हो, इसलिए। और दूसरा कारण बताते हैं प्रभुपाद जी, हमारे पूर्व जन्म का पाप और इस जन्म में पाप हमने जो किया है, वो पाप कर्म से पाप कर्म फल जब नतीजा निकलता है वो हमारे आंखों के सामने एक आवरण को डाल देता है। जैसे कार में आप जाते हैं, कभी कभी जो कार के ऊपर अगर कुछ धूली हो वो ग्लास में है, तो धूली के कारण आप ठीक तरह से देख नहीं पाओगे, इसलिए कुछ लोग कभी एक कपड़ा लेकर पोंछते हैं उसको, पहुँचने के बाद आप देख पाओगे, क्योंकि सड़क ठीक तरह से देख नहीं पाओगे तो गाड़ी कैसे चलाओगे आप। इस तरह हमारे पाप कर्म के फल हमारे आंखों को ढक देते हैं, इसलिए हम भगवान को देख नहीं पाते हैं। ये शाम तु अंतकतम पापम जनानाम पुण्यकर्मणाम ते द्वंद्व मोह निर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़व्रता। कौन दृढ़ भक्ति कर सकता है जो व्यक्ति ने अपने पाप कर्म के फल को मिटा दिया है, खत्म कर दिया है उसको, फुल स्टॉप लगा दिया उसका, और पुण्यकर्म करता है। पुण्यकर्म क्या है? श्रृण्वताम सुखता कृष्ण पुण्य श्रवण कीर्तन। इस तरह श्रवण कीर्तन स्मरण इत्यादि के द्वारा पुण्यकर्म करके, पुण्य को अर्जित करके, भगवान की कृपा को प्राप्त करके एक भक्त दृढ़ भक्त बन सकता है, ऐसे बताते हैं। तो हम लोग इस दुनिया में पाप के बोझ को लेकर चल रहे हैं, इस दुनिया में भटक रहे हैं, इसलिए हम भगवान को आसानी से देख नहीं पाते हैं, वो ये कारण बताते हैं प्रभुपाद जी। और कारण बताते हैं कि कुछ कुछ लोग हट करते हैं, हालांकि मध्वाचार्य, रामानुजाचार्य, चैतन्य महाप्रभु, शंकराचार्य ऐसे बड़े बड़े आचार्य जो लाखों लाखों लोगों को उन्होंने धर्म के पथ पर लाया है, और भगवान का खुद ही दर्शन किया है, इतने महात्मा पुरुष लोग बोलने के बावजूद भी कुछ लोग हट करके बैठे हैं कि हम उनसे भी ज़्यादा जानते हैं, ये बेवकूफ़ हैं, लेकिन मानते हैं अपने आप को बड़े बुद्धिमान, बुद्धिमान नहीं है, बुद्धू हैं, लेकिन अपने आप को बुद्धिमान मानते हैं ऐसे। इसके कारण भगवान को लोग समझ नहीं पाते हैं, देख नहीं पाते हैं, क्योंकि इनका इतना एक तरह का क्या बोलते हैं इसको, जिद्दी बोलते हैं ना, एक जिद्दी है कि हम इतना जानते हैं। क्या जानते हैं? क्या आप आचार्यों से बड़े हैं क्या? आपका दिमाग, आपको मस्तिष्क आचार्यों से बड़ा है क्या? तो इतने बड़े बड़े आचार्य बोल रहे हैं, आप सोच रहे हो कि वो मूर्ख हैं और हम बड़े बुद्धिमान हैं, इस तरह सोचना ही एक मूर्खता है, इस तरह है। और
साक्षात शास्त्र में वर्णन है, भगवान ने गोवर्धन पर्वत को उठाया, भगवान ने दावानल को पी लिया, कालिया के ऊपर नाचा भगवान ने, ऐसे क्या क्या करके दिखाया भगवान ने। भगवान ने अलौकिक की लीला भी किया है, लौकिक लीला भी किया है। लौकिक की लीला जैसे माखन की चोरी करना, तो गोचरण लीला में जाना इस तरह, लेकिन दोनों करके दिखाया भगवान। भगवान की अलौकिक लीला को देख कर, चमत्कारों को देख कर इंसान समझ सकते हैं कि भगवान कितने श्रेष्ठ हैं, कितने महान हैं। और भगवान के हरेक शरीर के अवयव जो हैं इतने अति पवित्र हैं, जैसे हम कल बता रहे थे अपने ओंठों की स्पर्श से सारे पुतना के इतना विशाल शरीर, सुगंधी शरीर हो गया। इस तरह देख सकते हैं कि भगवान के पदकमलों से गंगा बहती है। भगवान के पदकमलों को भगवान जब रामचंद्र जी के रूप में जब रखते हैं उधर मिथिलापुरी में, मिथिलापुरी जाने के पहले अहिल्या के कुटिया में, तो अहिल्या निकल आती है वो पत्थर से। इस तरह भगवान की पदकमलों की महत्ता, भगवान की नाभि की महत्ता, नाभि से कोई देखा है कोई साधारण पुरुष किसके नाभि से एक कमल उगता है और बच्चा पैदा होता है, हाँ भगवान करते हैं ऐसे। अपने आँखों के दृष्टिपात से भगवान सारे समुद्र के जलचरों को उबल, जलचर उबल जाते हैं उसमें, पर सारे समुद्र का पानी उबलता है भगवान की दृष्टिपात से, जैसे रामचंद्र जी के दृष्टिपात से। तो इस तरह इंसान को भगवान के शरीर के हर अवयव कितने पवित्र हैं, कितने शक्तिशाली हैं, कितने दिव्य हैं, कितने चमत्कार उत्पन्न करने वाले हैं इत्यादि को शास्त्र में पढ़ता है इंसान। लेकिन पढ़ने के बावजूद भी उसके ऊपर विश्वास न रखना, ये इंसान की अभाग्यता है, जिसके कारण वो भगवान को देख नहीं पाता। क्योंकि जब तक श्रद्धा नहीं बैठता तब तक देख नहीं पाएगा वो, क्योंकि श्रद्धा लोगों को, जिस विषय में श्रद्धा होता है उस दिशा में लोग ध्यान देते हैं। जैसे आजकल भारत के लोग अमेरिका भाग रहे हैं क्योंकि उधर श्रद्धा है। क्या श्रद्धा है? उधर पैसा रखा है, उधर पैसा पड़ा है, अमेरिका जाओ पैसा पाओ, हाँ इस तरह पैसा इकट्ठा करके आने की इच्छा। जिस विषय में श्रद्धा है लोग, इंसान उसके पीछे दौड़ता है ना। जैसे मेरे पूना में मेरे कमरे में एक कपाट है, मैं मेरे असिस्टेंट को बोला कि उधर खाने के पदार्थ कुछ मत रखो, फिर भी मेरे असिस्टेंट कुछ कुछ महाप्रसाद कुछ लेके आकर रखता था उधर। तो एक चूहा आना शुरू हो गया कमरे में, तो उसके बाद मैंने असिस्टेंट को डांटा कि निकाल दो इसको मत रखो, तो निकाल दिया उन्होंने, फिर भी चूहा आता रहा। तो मैंने उनको पूछा अभी क्यों चूहा आ रहा है, वो बोल रहा है पहला आदत हो गया उसका, फिर आता रहता है, ढूंढता रहता है उधर, कभी सुजीत को रखेंगे उधर कुछ ना कुछ ऐसे। इस तरह से अमेरिका में लोग, पहले के लोग गए हैं पैसा लेकर आए हैं, अभी के लोग जा रहे हैं उनको भगा रहे हैं अमेरिका के लोग। मालूम है आपको, ट्रंप आने के बाद बोल रहा है सब निकल जाओ भारतवासी, भारत चले जाओ बोल रहा है वो। लेकिन बोलने का मतलब क्या है, इंसान को आदत पड़ जाता है, वो गए हैं ये गए हैं हम भी जाएंगे पैसा बनाएंगे, क्योंकि श्रद्धा है उसमें। ठीक है, अजामिल वैकुंठ गए हैं, ध्रुव महाराज वैकुंठ गए हैं, है ना, पृथु महाराज वैकुंठ गए हैं, है कि नहीं? अरे इतने लोग गए उनको देखकर तुम क्यों जाना क्यों नहीं इच्छा करते, लेकिन उधर श्रद्धा नहीं है। पैसा बनाने में श्रद्धा है लेकिन भक्ति करने में श्रद्धा नहीं है, तो भगवान को कैसे देख पाएंगे वो ऐसे लोग जो मूर्ख लोग। तो ये बताते हैं, भोग ऐश्वर्य प्रसक्ता नाम तया अपहृत चेतसाम, उनका बुद्धि अपहरण किया गया है। इसलिए जो भक्ति मार्ग में आने के बाद भी अगर इंद्रिय तर्पण में सुख लेता है कोई व्यक्ति, वो भगवान को देख नहीं पाएगा, वो भगवान के आदान प्रदान को अनुभव नहीं कर पाएगा वो। क्योंकि इंद्रिय तर्पण किसके द्वारा बराबर है, जैसे एक जो चूल्हा में लकड़ी रखते हैं ना जलाने के लिए, अगर उसमें अगर कुछ पानी फेंक दिया जाए, कभी कभी हम घर के पीछे डालते हैं, बारिश होता है तो भीग जाता है, वो भीग जाने के बाद चूल्हा में डालो पूरा धुआं निकलेगा वो, इसलिए उसको सूखा रखना पड़ेगा। इस तरह हमारे मन को, हृदय को, इंद्रियों को सूखा रखने का मतलब है शुद्ध रखना, उसमें इंद्रिय तर्पण की मिलावट नहीं करना चाहिए। इंद्रिय तर्पण की मिलावट करने से क्या होता है, वो धुआं निकलता है, इस तरह भगवान को देख नहीं पाएंगे हम उससे। इसलिए एक विष्णु पुराण में एक श्लोक है, विषयाविष्ट चित्तानाम विष्णुर आवेश न भवेत, ऐसे एक श्लोक है। जो जिस व्यक्ति का चित्त विषय में आविष्ट हो गया है, विषयों में,
उसके चित्त में विष्णु का आवेश नहीं जागृत होता है। तो इस दुनिया में दो आवेश हैं, एक काम का आवेश है, एक प्रेम का आवेश है। तो रावण के अंदर काम का आवेश था, हनुमान के अंदर प्रेम का आवेश था। दोनों गए सीता मैया के पास, लेकिन हनुमान जा रहा है सीता मैया के पास सेवा करने के लिए, सेवा देने के लिए, और रावण जा रहा है उनको शोषण करने के लिए, देख सकते हैं हम। इस तरह हम लोग इंद्र तर्पण करने से हमारे अंदर काम का आवेश आता है, प्रेम का आवेश जागृत नहीं होता, दोनों अपोजिट हैं। जैसे एक उत्तर की दिशा में, एक दक्षिण की दिशा में, ऐसा है। तो इस तरह इस ये कारण है जो क्यों जो जिस कारण के कारण कारण से हम लोग देख नहीं पाते हैं भगवान को, इस तरह इंद्र तर्पण के कारण। तो प्रभुपाद जी इसका एक लिस्ट बताते हैं उनके तात्पर्यों में। Stubborn obstinacy, imperfect senses, not accepting the Vedic authority of the and the four defects, चार त्रुटियाँ हमारे में, हमारे इंद्रियों में जो है, और इंद्रिय तर्पण में डूबे रहना, ऐसे व्यक्ति भगवान को देख नहीं पाता है। और आगे जाकर कुंती महारानी और कारण बताती है क्यों हम लोग देख नहीं पाते हैं भगवान को, बताते हैं। जन्म ईश्वर यशुत श्रीभिर येदमान मदपुमान नैवार्हत्य विदातुं वै त्वाम अकिंचन गोचरम। हे भगवान, जो लोग गर्व से पीड़ित हैं, गर्व क्यों होता है उनको, या तो खूबसूरत शरीर है, शरीर खूबसूरत है किसी का, खूबसूरत शरीर होने से इंसान को गर्व होता है, उसका चलने का स्टाइल देखो, अगर कोई थोड़ा खूबसूरत है तो, अगर किसी का हेयर स्टाइल क्या है, वॉकिंग स्टाइल क्या है, उसका शरीर थोड़ा तंदुरुस्त है, खास करके युवक अवस्था में, कभी कभी जैसे हम लोग एनसीसी शू पहनते थे, आपने एनसीसी शू पहना है, वो चलते समय उसमें आवाज़ आएगा चर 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 चर, ऐसे बड़े ऑफिसर जैसे चलते समय आवाज़ आता है, क्योंकि नीचे ये लगाया है, क्या बोलते हैं, किला, किला लगाते हैं एनसीसी शू में, तो चलते समय आवाज़ निकलता है इसे। तो जब युवक होते हैं, एनसीसी शू पहनो, यूनिफॉर्म पहनो, कैप पहनो, बेल्ट पहनो, लगता है कि मेरे से सारे दुनिया को जीत लूँगा, ऐसे है। लेकिन धीरे धीरे बुढ़े होने के बाद थोड़ा शरीर भी झुक जाता है, थोड़ा धीरे धीरे एक लाठी की भी ज़रूरत पड़ता है, दांत गिर जाता है, बाल गिर जाता है, इंसान भी नम्र हो जाता है, समझता है कि शरीर साथ नहीं देता। लेकिन युवक अवस्था में जब शरीर साथ देता है, बड़ा गर्व होता है, इतना गर्व होता है, अगर कोई यंग युवक अवस्था के ब्रह्मचारी भी हो, क्लीन शेविंग किया है, शिकार का आईने में देखता है कि कितना सुंदर हो, मेरा शेविंग भी इतना सुंदर है, ऐसे देखता हो। इस दुनिया में कोई भी अपने आप को खूबसूरत मान सकता है, ऐसे। तो जो लोग अपने आप को खूबसूरत मानते हैं, जो बहुत पढ़े लिखे हैं, जो लोग ऊंचे कुल में जन्मे हैं, ब्राह्मण कुल में, देखिए ब्राह्मण परिवार में जन्म लेने से कोई ब्राह्मण नहीं बनता। डॉक्टर का बेटा डॉक्टर नहीं, लायर का बेटा लायर नहीं, डॉक्टर के बेटे को MBBS पढ़ना पड़ेगा डॉक्टर बनने के लिए, ऐसा नहीं कि डॉक्टर का बेटा इसलिए मैं भी स्टेथोस्कोप ले लिया, मैं डॉक्टर बन गया अभी, ऐसा नहीं बनता। लेकिन कभी कभी कोई ब्राह्मण के मुंबई में देखा, मैं चौपाटी में मंदिर गया था, मैं उधर से हमको स्टेशन जाना था, तो एक कार में बैठ गया मैं, सामने एक ड्राइवर था, एकदम बड़ा मूंछ था उसका, ऐसे मूंछ वो चला रहा था, वो चलाते चलाते मेरे जिधर देखा, मुझे देखकर वो दोहे बोलने लगा, ये इससे हमारे रामचरितमानस से, एक दो तीन चार करके सात आठ बोलने लगा वो। तो मैंने बोला इतना बढ़िया बता रहे हैं, बहुत अच्छा है। तो मैंने कुछ नोट कर लिया, एक दो दोहे उससे सुनकर। तो मैंने पूछा उसको, आप किधर से हैं, बोला मैं पांडे हूँ, उसको उत्तर प्रदेश से होगा वो, पांडे हूँ। तो मैंने बोला आओ मंदिर में, आओ माला लो, हम ब्राह्मण हैं, बोला ठीक है तुम ब्राह्मण है लेकिन गाड़ी चला रहे हैं आप, हैं ब्राह्मण का काम करने, भगवान की पूजा आराधना करो, भक्ति की प्रचार करो, भक्ति में जुड़ो। मैंने बोला कानपुर के मंदिर है, आइए आप करके बुलाया मैंने उनको, उधर जाते हैं तो आप देखेंगे अनेक लोग अपने ब्राह्मणत्व के ऊपर गर्व है, कुछ लोगों का काम करेगा वो टांगा खींचेगा, गाड़ी चलाएगा लेकिन बोलेगा मैं ब्राह्मण हूँ। तो इस तरह ऊंचे कुल में जन्मा है, नहीं तो खूबसूरत शरीर है, बहुत पढ़ा लिखा है,
नहीं तो बड़े धनी हैं, बहुत बड़े धनी हो गया तो वो भी गर्व का कारण बनता है। इसे जैसे नलकुर मणिग्रीव थे, रुद्रस्यानुचरौ सुदृप्तौ धनदात्मजौ, इस तरह के शब्द इस्तेमाल किए हैं उधर। रुद्रस्यानुचरौ मतलब रुद्र के सेक्रेटरी थे वो लोग, शिवजी के अनुचर होने के कारण उनको गर्व था कि हम शिवजी के अनुचर हैं। साथ साथ वो धनदात्मजौ, वो धनद का मतलब खजांचा, जो देवताओं की खजांचा कौन है, कुबेर के पुत्र थे वो, इसलिए गर्व था कि हम, हमारे पिताजी सब धन दौलत संभालते हैं सारे देवताओं का, ये गर्व था उनका। ये उनका खुद का पैसा नहीं था, पिताजी का था वो, लेकिन मानते थे हमारा है, उनके पुत्र थे ना इसलिए ऐसे हैं। और सुदृप्तौ शब्द इस्तेमाल किया है, सुदृप्तौ मतलब बहुत गर्वी हो गई इसके कारण ऐसे। तो कुंती महारानी बोलते हैं कि अगर कोई गर्वी हो जाएगा भगवान, तो उसके आंखों में धूल पड़ जाता है, वो आपको देख नहीं पाएगा। वो गर्व होकर कोई भी जीव आपके निकट आ नहीं पाएगा, आपको देख नहीं पाएगा। तो इस दुनिया में हम लोगों को अलग अलग पदवी, अलग अलग मान सम्मान मिलता है, तो इसके कारण हम लोग गर्वी हो जाते हैं और भगवान को देख नहीं पाएंगे। और जो अकिंचन भक्त जो होता है, वो नम्र होता है, वो सोचता है कि देखिए भगवान अपने अकिंचन भक्तों के गुण के को बताते हैं 12वें अध्याय में भगवद गीता में, अद्वेष्टा सर्वभूतानां, उधर से शुरू होकर मेरे भक्तों के अंदर क्या क्या लक्षण होता है, उन गुणों को हम पढ़ेंगे, पता चल जाएगा कि बहुत कुछ गुण हमारे पास नहीं है। तो अकिंचन भक्तों के अंदर क्या क्या गुण होते हैं वो बड़ा लिस्ट देते हैं। और दूसरा कारण है, और कुछ कारण है क्यों हम भगवान को देख नहीं पाते हैं, हमारे मन एक ब्लॉटिंग पेपर जैसा है, उसमें एक इंक पेन को रखो करके, जैसे स्याही जो होता है वो विस्तरित हो जाता है ना ब्लॉटिंग पेपर में रखने से, इस तरह हमारे मन को भी हम जिस विषय के ऊपर हम डालते हैं वो विषय हमारे मन में बढ़ जाता है, उसका वर्धन करता है मन ऐसे। तो हम लोग क्योंकि इस भौतिक दुनिया में आकर फंस गए हैं तीन गुणों में, इसके कारण हमारा स्वाभाविक रुचि भौतिक दुनिया में, भौतिक पदार्थों में है। लेकिन जब चित्त शुद्ध हो जाएगा तभी स्वाभाविक आकर्षण आध्यात्मिक पदार्थों के ऊपर होगा। इसलिए हम देखेंगे बाहरी दृष्टि से तिलक पहनना, कंठीमाला पहनना, वेशभूष बदल लेना भक्त के बराबर, ये उतना कठिन नहीं है, लेकिन चित्त को आध्यात्मिक पदार्थों में बचा कर रखना वो बड़ा मुश्किल है। जैसे एक स्पॉन्ज को लेकर पानी के अंदर डुबाओ, वो पूरा उसको पानी को ले लेता है ना वो, लेकिन इसके एकदम विरुद्ध एक पत्थर को डुबाओ पानी में, वो कुछ लेगा नहीं अंदर। इस तरह से भौतिक पदार्थों में अगर हमारे मन कैसा रहता है, एक स्पॉन्ज को पानी में डालते हो ऐसा है, भौतिक चीज़ों को ले लेता है अंदर बहुत आसानी से, लेकिन उसी मन हृदय को आध्यात्मिक चीज़ों में डालो वो पत्थर जैसे रहता है पानी में, कोई कुछ भी लेता नहीं अंदर। भागवतम क्लास हो गया ऐसे इधर ही सुनकर छोड़कर चले जाते हैं, कुछ घुसता नहीं है अंदर। एक बार मैं क्लास के लिए थोड़ा देरी हो गया मुझे, कोई तो क्लास दे रहे थे, कोई महाराज क्लास दे रहे थे, सब भक्त लोग ग्रंथराज श्रीमद भागवतम की जाय बोला, मैंने सोचा अरे मिस हो गया आज क्लास पूरा। तो एक भक्त को बोला कि थोड़ा बता दो महाराज क्या क्या बोला लेक्चर में, थोड़ा बोल दो। एकदम बढ़िया क्लास था प्रभु जी, बोला बड़े क्लास बढ़िया था, लेकिन क्या बढ़िया था बताओ, सिर्फ याद नहीं आ रहा है प्रभु जी कुछ अच्छे अच्छे पॉइंट बोले, कुछ तो अमेरिका के भक्तों के बारे में बोले, कुछ प्रभुपाद के बारे में बोले, कुछ कृष्ण के बारे में बोले। मैंने बोला क्लास का मतलब कृष्ण के बारे में प्रभुपाद के बारे में तो होगा ना, लेकिन क्या बोले बताओ। मैंने बोला उसको नोट्स बनाया का दिखाओ, तो नोट को दिखाया सिर्फ दो लाइन दिखाया है, कुछ बनाया नहीं। तो हम लोग भूल जाते हैं, एक कान से सुनते हैं दूसरे कान से छोड़ देते हैं, क्योंकि पकड़ नहीं पाते हैं, जैसे पत्थर को पानी में डालो कुछ पानी पकड़ता नहीं वो। लेकिन इसी चीज़ अगर किसी भक्त का कुछ प्रॉब्लम हो गया, लफड़ा हो गया, तो एकदम कान कड़ा हो जाएगा, क्या हुआ
है ना, ऐसे देखा आपने, एकदम पकड़ लेते हैं लोग, हाँ? ये चीज़ समझ जाते हैं। जैसे हमारे कॉलेज के दिनों में भी हमने देखा है, तो एक टीचर आते थे, वो डिक्टेशन देता था, वो एक किताब से आधा लोग सो जाते थे, डिक्टेशन कौन लेगा है लिखने वाले, हम लोग कभी कभी लिखते थे। तो जो कभी कभी मैथमेटिक्स सिखा रहा है बोर्ड में, अनेक लोगों को समझ में नहीं आता है, हा? लेकिन वो सर किसी टीचर के साथ उनका लफड़ा प्रॉब्लम है, कुछ शादी करना चाहता है, कुछ लव अफेयर है, वो क्लास में बुद्धू से बुद्धू भी जान लेता है उसको, समझ रहे आपने, वो चीज़ों को पकड़ लेता है, हा? मैंने बोला अरे तुमको गणित समझ में नहीं आ रहा, ये समझ में आ जाता है तुमको, है ना, हा? तो इस तरह आप देखेंगे भौतिक चीज़ों को जीव क्या कर लेता है, पकड़ लेता, लेकिन आध्यात्मिक चीज़ों को पकड़ता नहीं, क्योंकि चित्त शुद्ध नहीं है। इसलिए क्या करना चाहिए हम लोगों को, ये जो भगवान बहुत दूर हैं इसलिए लगता है कि हम पकड़ नहीं पाएंगे, युवा अति दूरम ऐसे बताता है हमारे गजेंद्र अपने प्रार्थना में, युवा अति दूरम बोलते हैं, इसका मतलब है भगवान दूर नहीं है, निकट भी हैं, अंतर्यामी के रूप में भी हैं, लेकिन लगता है कि पकड़ में नहीं आते हैं। और माया जो है एकदम निकट है, ना चाहने पर भी वो पकड़ लेती है, ऐसा लगता है हमको, है ना, माया छूटती नहीं, भगवान पकड़ में आते नहीं, क्या किया जाए, इसलिए बीच वाले को पकड़ना चाहिए, जो गुरुजी हैं वैष्णव लोग हैं, जिन्होंने कृष्ण को पकड़ लिया, माँ को माया से छूट गए हैं, जो लोग माया से छूट गए हैं, कृष्ण के पाद पदकमलों को पकड़ लिया है, उनके पाँव पकड़ना चाहिए, क्योंकि वो पकड़ में आ जाएंगे, बहुत आसानी से, कृष्ण को पकड़ने से भी उनके महात्मा भक्तों को पकड़ना बहुत आसान है, इसलिए आप देखेंगे कृष्ण ऐसे भक्तों को अपने कृतज्ञता को प्रकट करते हैं। आप देखेंगे कैसे नलकुर मणिग्रीव को नारद मुनि की अभिशाप मिली थी पेड़ बनने के लिए, लेकिन वो भी एक तरह का आशीर्वाद था, वो नंद ग्राम में नंद भवन के पीछे, हाँ, तो भगवान ओकल को घसीटते हुए आते समय देखा वो दो पेड़ों को, तुरंत क्या याद आया उनको, नारद जी का याद आया, उन्होंने बोला कि देखो मेरे शुद्ध भक्त नारद ने इच्छा किया है कि ये दो पेड़ों को मैं उद्धार करूं, हाँ। इस तरह सोचकर भगवान दोनों पेड़ के बीच में जाकर घसीटते हुए जाकर अपने ओकल से ओकल को खींच कर दोनों पेड़ को तोड़कर नलकुर मणिग्रीव को उद्धार किया, क्योंकि उनकी इच्छा था कि नारद मुनि खुश हो जाए, मेरे शुद्ध भक्त की आशीर्वाद है, इच्छा है ऐसे, हाँ। इसलिए भगवान अपने शुद्ध भक्तों के साथ आदान प्रदान करते हैं, और शुद्ध भक्त उनको पहुँच पाते हैं, पकड़ पाते हैं, इसलिए उनके आश्रय में उनके भक्तों के मार्गदर्शन में हम लोग भी भगवान को प्राप्त कर पाएंगे, ये मार्ग दिया गया है भागवत में ऐसे। इसलिए आप देखेंगे कुंती महारानी शुद्ध भक्तों के हृदय देखिए कैसा है, वो भगवान के योगदान को, भगवान के भेंटों को वो आसानी से देख पाती है, कुंती महारानी बताती है, विषान महाग्नि पुरुषाद दर्शनात् असत्सभायां वनवास कृच्छ्रतः मृढे मृढे नेक महारथास्त्रतो द्रौण्यस्ततश्चास्म हरे भी रक्षिता। वो बोलते हैं कि हे भगवान, हम पांडव लोगों ने किस किस तरीके के दुर्घटनाओं को सामना करना पड़ा, हम लोगों को विष पिलाया गया, हमारे भीम को, हम पांचों पांडवों को जलाने के लिए लक्षाग्रह में डालकर एक चालाकी किया गया, उसके बाद छल करके राज्य छीन लिया गया, और पांडवों की धर्मपत्नी द्रौपदी की अपमान हुई, और उनको उनके सब संपत्ति को हड़प लिया, और उनको जंगल जाने के लिए भगा दिया, जंगल में वापस लौटाने के बाद भी राज्य वापस नहीं लौटाया गया, क्या क्या तरीके के तकलीफ मेरे बच्चों को सामना करना पड़ा, लेकिन आप हर परिस्थिति में हमारे साथ रहे हैं, आपकी आपके आश्रय होने के कारण हम लोग सुरक्षित रहे हैं, इस तरह भगवान की सुरक्षा को अनुभव कर रही है कुंती महारानी हर स्थिति में उनके जीवन में इस तरह। तो इसलिए वो आगे जाकर बोलती है, कौन भगवान के पदकमलों को देख सकता है, किसको दर्शन देते हैं भगवान,
ಶೃಣ್ವಂತಿ ಗಾಯಂತಿ ಗೃಣಂತ್ಯ ವೀಕ್ಷ್ಣಶಃ ಸ್ಮರಂತಿ ನಂದಂತಿ ತವೇಹಿ ತಂ ಜನಾಃ ತಯೇವ ಪಶ್ಯಂತ ಚಿರೇಣ ತಾವಕಂ ಭವ ಪ್ರವಾಹೋ ಪರಮಂ ಪದಾಂಬುಜಂ. ಬತಾತಿ ಹೇ ಜೋ ಲೋಗ್ ಆಪ್ಕೆ ದಿವ್ಯ ಲೀಲಾ ಕಥಾ ಕಾ ಶ್ರವಣ ಕರ್ತೆ ಹೇ ಉಸ್ಕೋ ಗಾತೆ ಹೇ ಉಸ್ಕಾ ಸ್ಮರಣ ಕರ್ತೆ ಹೇ ಔರ್ ದೂಸರೆ ಲೋಗೋಂಕೋ ಭಕ್ತಿ ಮಾರ್ಗ ಮೇ ಆತೆ ಹುಯೇ ದೇಖ ಕರ್ ಆನಂದ ಲುಟತೆ ಹೇ ಔರ್ ಐಸೆ ಹಿ ಲೋಗ್ ಯೇ ಭವ ಪ್ರವಾಹ ಸೇ ಊಪರ್ ಉಠ ಕರ್ ಆಪ್ಕೋ ದರ್ಶನ ಕರ್ ಪಾಯೆಂಗೆ ಐಸೆ ಬತಾತೆ ಹೇ. ದೇಖಿಯೇ ಆಸಮಾನ ಮೇ ಜೋ ಬಾದಲ್ ದೇಖತೆ ಹೇ ಬಾದಲ್ ಕೋ ಬಿ ತಯಾರ್ ಕರ್ನೆ ವಾಲಾ ಸೂರಜ್ ಹಿ ಹೋತಾ ಹೇ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಸೂರಜ್ ಹಿ ಸಮುದ್ರ ಕೆ ಪಾನಿ ಕೋ ಚೂಸ್ ಕರ್ ಏಕ ಬಾದಲ್ ಬನಾತಾ ಹೇ ಔರ್ ಉಸ್ ಬಾದಲ್ ಹಮಾರೆ ಆಂಕೋ ಕೋ ಡಕ್ ದೇತಾ ಹೇ ಹಮ್ ಸೂರ್ಯ ಕೋ ದೇಖ ನಹೀ ಪಾತೆ ಹೇ. ಇಸ್ ತರಹ ಮಾಯಾ ಬಿ ಮಾಯಾ ಕೋ ಬಿ ಭಗವಾನ್ ನೇ ಹಿ ತಯಾರ್ ಕಿಯಾ ಹೇ. ಕ್ಯೋ ಆಪ್ ಪೂಛೇಂಗೆ ಅರೆ ಮಾಯಾ ಕೋ ತಯಾರ್ ಕರ್ಕೆ ಹಮಾರೆ ಆಂಕೋ ಕೋ ಕ್ಯೋ ಡಕ್ ದಿಯಾ ಭಗವಾನ್ ನೇ? ಉಸ್ಕಾ ಕಾರಣ ಹೇ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಹಮ್ ಭಗವಾನ್ ಕೋ ದೇಖನಾ ನಹೀ ಚಾಹತೆ. ಹಮ್ ಭಗವಾನ್ ಸೇ ಬಹಿರ್ಮುಖ ಹೋಕರ್ ಕುಚ ಅಕೇಲೆ ಕುಚ ಭೋಗ ಕರ್ನಾ ಚಾಹತೆ ಹೇ. ಇಸ್ಲೇ ಭಗವಾನ್ ಹಮಕೋ ಡಿಸ್ಟರ್ಬ್ ನಹೀ ಕರ್ನಾ ಚಾಹತೆ ಹೇ. ಜೈಸೆ ಏಕ ಛೋಟಾ ಲಡ್ಕಾ ತೀನ್ ಚಾರ್ ವಯಸ್ ಕಾ ಲಡ್ಕಾ ತಾ ವೋ ದೇಖಾ ಕಿ ಉನ್ಕೆ ಪಿತಾಜಿ ರೇಸ್ ಕೋರ್ಸ್ ಮೇ ಬಡೇ ಘೋಡಾ ಮೇ ಸವಾರ ಹೋಕರ್ ಚಲಾತೆ ಥೆ. ಐಸೆ ಏಕದಮ್ ತೇಜಿ ಸೇ ಪಿತಾಜಿ ಕೋ ಜಾತೆ ಹುಯೇ ದೇಖಕರ್ ಲಡ್ಕಾ ನೇ ಪಿತಾಜಿ ಕೋ ರೋಕಾ ಆಜಾ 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 ಬುಲಾಯ ತೋ ಪಿತಾಜಿ ಐಸೆ ಗೋಲ್ ಬಡೇ ಗ್ರೌಂಡ್ ಮೇ ಘೂಮ್ ಕರ್ ವಾಪಸ್ ಲೌಟ ಆ ಗಯೇ ತೋ ಉನ್ಕೋ ದೇಖ ಬಚ್ಚಾ ಬೋಲಾ ಕಿ ಪಿತಾಜಿ ಆಪ್ ಉಧರ್ ಜಾವೋ ಮೇ ಚಡ್ ಜಾಉಂಗಾ ಮುಜೆ ಬಿ ಇಚ್ಛಾ ಹೋತಾ ಹೇ ಚಲಾನೆ ಕೆ ಲಿಯೇ. ಪಿತಾಜಿ ಬೋಲೇ ಅರೆ ಬೇಟಾ ತುಮಕೋ ಯೇ ಐಸೆ ಗಿರಾ ದೇಗಾ ಘೋಡಾ ಕಿಸ್ಕಾ ಅನುಭವ ಹೇ ಇಧರ್ ಘೋಡೆಕ್ಕೆ ಊಪರ್ ಸವಾರ್ ಕರ್ನಾ ಕೋಯಿ ಇಧರ್ ಅಚ್ಚಾ ದೇಖಾ ಅವನೆ ಓ ಕೂತಾ ನಾ ಐಸೆ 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 ಕೂತಾ ಐಸೆ ಹಾಂ. ತೋ ಪಿತಾಜಿ ನೇ ಬೋಲಾ ಕರ್ನೆ ಹಿ ಪಾವೋಗೆ ಬೇಟಾ. ಪಿತಾಜಿ ಬೋಲೇ ಫಿರ್ ಬಿ ಆವೋ ಮೇರೆ ಸಾಥ್ ಬೈಠ ಬೈಠ ಜಾವೋ ಸಾಮ್ನೆ ಮೇ ಪಕಡ ಲೂಂಗಾ ತುಮಕೋ ಹಮ್ ದೋನೋ ಸಾಥ್ ಮೇ ಸವಾರ್ ಕರೆಂಗೆ. ಲಡ್ಕೆ ಬೋಲಾ ವೋ ಕುಚ್ ಕಾಮ ಕಾ ನಹೀ ಅಚ್ಚಾ ಆಪ್ ಚಲಾಂಗೆ ಮೇ ಬೈಠೆ ರಹೂಂಗಾ ಕ್ಯಾ ಆಪ್ ಉತ್ತರ ಜಾವೋ ಹಮ್ ಚಡ್ ಜಾಯಂಗೆ ಊಪರ್. ತೋ ಬಚ್ಚಾ ಜೋರ್ ಸೇ ರೋನೆ ಲಗಾ ಚಿಲ್ಲಾನೆ ಲಗಾ ಕ್ರೋಧ ಕರ್ನೆ ಲಗಾ ಪಿತಾಜಿ ನೇ ಉಸ್ಕೋ ಕ್ಯಾ ಕಿಯಾ ಜಾಯೇ ಇಸ್ಕೋ ಯೇ ಮೂರ್ಖ ಬಚ್ಚಾ ಹಾಂ. ತೋ ಇಸ್ಲೀ ಪಿತಾಜಿ ನೇ ಉಸ್ಕೋ ಏಕ ಲಕಡಿ ಕಾ ಘೋಡಾ ದೇ ದಿಯಾ ಉಸ್ಕೋ ಲಕಡಿ ಕಾ ಘೋಡಾ ದೇಖಾ ನಾ ಆಪ್ ಲೋಗೋ ನೇ ಐಸೆ ತೋ ಘೋಡಾ ದೇ ದಿಯಾ ಉಸ್ಕೋ ಬಿಟಾ ದಿಯಾ ಅಭಿ ಬೇಟೆ ನೇ ಪಿತಾಜಿ ಕೋ ಬೋಲಾ ಆ ತುಮ್ ನಿಕಲ್ ಜಾವೋ ಅಭಿ ಹಾಂ ಅಕೇಲೆ ಹಮ್ ಖುದ್ ಹಿ ಚಲಾಂಗೆ ಅಭಿ ಠೀಕ ಹೇ ಪಿತಾಜಿ ಚಲೇ ಗಯೇ ದೂಸರೆ ಕಮರೆ ಮೇ ಅಭಿ ಘೋಡಾ ಚಲಾ ರಹಾ ಹೈ ಬೇಟಾ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಕ್ಯಾ ಘೋಡೆ ಸೇ ಆಗೆ ನಹೀ ಜಾತಾ ಘೋಡಾ ಚಕ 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 ಐಸಾ ಕರ್ತಾ ರಹತಾ ಲೇಕಿನ್ ಉಸ್ಕಾ ಇತನಾ ಹಿ ತೃಪ್ತಿ ಹೇ ಮೇ ಖುದ್ ಕಾ ಘೋಡಾ ಆಯೇ. ಇಸ್ ತರಹ ಹಮ್ ಲೋಗೋ ಕೋ ಯೇ ಶರೀರ ರೂಪಿ ಘೋಡಾ ಕೋ ದೇ ದಿಯಾ ಭಗವಾನ್ ನೇ ತುಮಕೋ ಬೇಟಾ ತುಮಕೋ ಖುದ್ ಕಾ ಚಲಾನಾ ಖುದ್ ಕಾ ಚಲಾವೋ ತುಮ್ ಏ ಭೌತಿಕ ದುನಿಯಾ ಕೇ ಸಂಸಾರ ಮೇ ಜಾವೋ ಹಾಂ ಖುದ್ ಕಾ ಚಲಾವೋ ಮೇ ಬೀಚ್ ಮೇ ನಹೀ ಪಡೂಂಗಾ ತುಮಾರೇ ಹಾಂ ರೋ ಕರ್ನಾ ಕರೋ ರಾತ್ ಖಾನಾ ತೋ ಕಾವೋ ಹಾಂ ಐಸೆ. ತೋ ಹಮ್ ಲೋಗ ಔರ್ ಘೋಡೆ ಮೇ ಬೇಟಾ ದೇಖ ರಹಾ ಕಿ ಹಮ್ ಬಾರ್ ಬಾರ್ ಇಸ್ಕೋ ಹಿಲಾ ರಹೇ ಆಗೇ ನಹೀ ಜಾತಾ ಬಾದ ಮೇ ಉತ್ತರ ಜಾತಾ ಪಿತಾಜಿ ಸಾಥ್ ಬೈಠ ಜಾತಾ ಹೇ ಬಡೇ ಘೋಡೆ ಮೇ ತೋ ಸಾಥ್ ಮೇ ಸಾಥ್ ಮೇ ಘೂಮತಾ ಹೇ ಪಿತಾಜಿ ಕೇ ಸಾಥ್. ಇಸ್ಲೇ ದೇಖಿಯೇ ಪರಮಾತ್ಮ ಹಮಾರೇ ಹೃದಯ ಮೇ ಇತನೆ ನಿಕಟ ಹೇ ಫಿರ್ ಭಿ ಹಮ್ ದೇಖ ನಹೀ ಪಾತೆ ಹೇ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಪರಮಾತ್ಮ ದೇಖನೆ ನಹೀ ದೇತೆ ಹಮಕೋ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಅಗರ್ ಹಮಕೋ ದೇಖೇಂಗೆ ತೋ ಝಗಡಾ ಕರೆಂಗೆ ಉನ್ಸೆ ಹೇ ತುಮಕೋ ಇಧರ್ ಕೌನ್ ಬುಲಾಯಾ ತುಮಕೋ ಐಸೆ ಬೋಲೇ. ಇಸ್ಲೇ ಹಮಕೋ ದರ್ಶನ ತಬ್ ದೇಂಗೆ ಜಬ್ ಭಗವಾನ್ ದೇಖೇಂಗೆ ಕಿ ಯೋಗ್ಯ ವ್ಯಕ್ತಿ ಹೇ ತಬ್ ದರ್ಶನ ದೇಂಗೆ ವೋ ಹೇ ನಾ. ಜೈಸೆ ಆಸಮಾನ ಮೇ ಜೊ ಬಾದಲ್ ಆ ಜಾತಾ ಹೇ ಹಮ್ ದೇಖ ನಹೀ ಪಾತೆ ಹೇ ಲೇಕಿನ್ ಕಭಿ ಕಭಿ ಸೂರ್ಯ ಬಾದಲ್ ಕೆ ಭಿ ಬಾಹರ್ ಆತಾ ಹೇ ನಾ ತಭಿ ಹಮ್ ಸೂರ್ಯ ಕೋ ದೇಖ ಪಾತೆ ಹೇ. ಇಸ್ ತರಹ ಪರಮಾತ್ಮ ಜೊ ಹೇ ಹಮಕೋ ಸ್ಮೃತಿ ಭಿ ದೇತೆ ಹೇ ಅಪೋಹನಂ ಭಿ ದೇತೆ ಹೇ ಅಪೋಹನ ಮತಲಬ ಬುಲಕ್ಕಡ ಭಿ ಬನಾತೆ ಹೇ ಹಮಕೋ ಹಮಕೋ ಅಗರ್ ಭಗವಾನ್ ಸೋಚತೆ ಹೇ ಕಿ ಯೋಗ್ಯ ಹೇ ತಬ್ ದರ್ಶನ ದೇ ದೇತೆ ಹೇ ಭಗವಾನ್ ಹಾಂ. ತಬ್ ಯೋಗ್ಯ ನಹೀ ಹೇ ಸೋಚತೆ ಹೇ ತೋ ಔರ್ ಭಿ ಇಸ್ಕೆ ಹೃದಯ ಮೇ ಇಂದ್ರಿಯ ವಗೈರಾ ಕರ್ನೆ ಕಿ ಯೋಜನಾಯೇ ಹೇ ಚಲೋ ಛೋಡ್ ದೋ ಇಸ್ಕೋ ಔರ್ ಕುಚ ಸಮಯ ಛೋಡೋ ಥೋಡಾ ಘೂಮನೆ ದೇ ಘೂಮನೆ ದೇ ಘೂಮನೆ ದೇ ಹೋ ಸಕ್ತಾ ಹೋ ದಸ್ ಪಂದ್ರಹ ಸಾಲ ಜನಮ ಕೆ ಬಾದ ಆಯೇಗಾ ಮೇರೇ ಪಾಸ್ ಇಸ್ ಭಗವಾನ್ ಉಸ್ಕೋ ಭಕ್ತಕೋ ಉಸ್ಕೋ ಛೋಡ್ತೆ ಹೇ ಇಸ್ಲೇ ವೋ ಆಸಾನಿ ಸೇ ಅಪನೆ ಆಪ್ ಕೋ ಪ್ರಕಟ ನಹೀ ಕರ್ತೆ ಹೇ. ಇಸ್ಕೆ ಕಾರಣ ಭಕ್ತ ಲೋಗ ಸೋಚತೆ ಹೇ ಕಿ ಕ್ಯೋ ಭಗವಾನ್ ದರ್ಶನ ನಹೀ ದೇತೆ ಹೇ. ತೋ ಹಮೇ ಭಗವಾನ್ ಕೋ ಕೋಸನಾ ನಹೀ ಚಾಹಿಯೆ ಖುದ್ ಕೋ ಕೋಸನಾ ಚಾಹಿಯೆ ಕ್ಯೂಂಕಿ ಹಮೇ ದೇಖನಾ ಹಮ್ ದೇಖೇಂಗೆ ಕಿ ಹಮಾರೇ ಅಂದರ್ ಐಸೆ ಕುಚ ಮನೋಭಾವನಾಯೇ ಹೇ
इंद्रिय तृप्ति करने की योजनाएं हैं, जिसके कारण भगवान अपने आप को पीछे ढक कर रखते हैं, दर्शन नहीं देते हैं। तो इस परिस्थिति में जब भगवान का आदान प्रदान हमारे जीवन में प्राप्त नहीं हुआ है और इस दुनिया के प्रलोभनों से हम पीड़ित हैं, हम मन और इंद्रियों को लेकर हम संग्राम कर रहे हैं, दूषित मन और दूषित इंद्रियों को लेकर, उस परिस्थिति में हमारा सहारा क्या है, हमारे आशा क्या है, उसके संबंध में जानना बहुत आवश्यक है। क्योंकि हम शुद्ध भक्ति के स्तर पर आने के बाद भगवान को आंखों के सामने देख पाते हैं हर क्षण। भगवान पहले कानों के द्वारा प्राप्त होते हैं, उसके बाद आंखों में प्राप्त होते हैं, हृदय में प्राप्त होते हैं, हर क्षण प्राप्त होते हैं। और भक्त का अनुभव होता है कि भगवान ऐसे किसी भी स्थान नहीं है जिधर भक्त भगवान नहीं है, सब स्थानों में भगवान है। ऐसे जैसे मैंने एक बार दो भक्तों को देखा, दो भक्त आए थे, 2:30 बज गया था, मीटिंग के लिए आए थे मेरे साथ। तो एक का चेहरा देखा एकदम खुश था वो, दूसरा का देखा तो दुखी दिख रहा था वो। तो मैंने तुरंत पूछा दोनों भक्तों का, क्या आपका प्रसाद हो गया क्या? तो जिसका चेहरे में प्रसन्नता वो बोला कि हाँ है, हो गया प्रभु जी हमारा, हम तो 2 बजे ले लिया हमने। तो दूसरा भक्त बोला, प्रभु जी प्लेट बना कर रखा हूँ मैं, लेकिन आपने मीटिंग के लिए बुला करके आ गया हूँ, तो 1 बजे खाना था, इधर उधर गया, अभी आकर लेट हो गया, आपने 2:30 बजे बुलाया था इसलिए आ गया। मैंने फर्स्ट बोला तुरंत जाओ पर प्रसाद का कराओ पहले, तुम्हारे चेहरे से पता चल गया बोला मैंने। अभी ये मैं क्यों उदाहरण दिया आपको, इस तरह दो भक्त हैं, एक भक्त को, एक भक्त ने कृष्ण को पाया है, एक दूसरे भक्त ने कृष्ण को अभी तक पाया नहीं है। तो जिसने कृष्ण को पाया है वो प्रसन्न चित्त है उसका, उसका आनंद है, किसी जीव के साथ झगड़ा नहीं है, किसी से ईर्ष्या नहीं है, कुछ भौतिक प्रलोभन नहीं है, तो तृप्त हुआ भक्त है, तृप्ति की स्थिति में वो भक्त है। और दूसरा भक्त है, देखेंगे तिलक पहनेगा, कंठीमाला पहनेगा, लेकिन उसके आंखों को, हाथ पैर देखो, उसके चलना फिरना देखो, पता चल जाएगा कि अभी भी माया से पीड़ित है, ये तृप्त नहीं है भक्तिमय जीवन में, इसके ये भौतिक व्याधि, भव रोग जो बोलते हैं, उसे पीड़ित है वो। इसलिए हम लोग इस तरह के परिस्थिति में क्या करना चाहिए वो जानना बहुत आवश्यक है। क्योंकि अगर हम उस तृप्ति को नहीं पाया है भक्तिमय जीवन में, भक्तिमय जीवन में जिन्होंने तृप्ति पाया है उनका तृप्ति भौतिक पदार्थों से नहीं आता है, वो भगवान की पदकमलों को हृदय में प्राप्त करके वो तृप्ति प्राप्त होता है। उन लोगों को जैसे सुदामा ब्राह्मण था, गरीब से गरीब, ऐसे उनको बाकी कुछ चीज़ की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ऐसे भी तृप्ति हम भी प्राप्त करना चाहना चाहिए, हम चाहेंगे, लेकिन वो प्राप्त करने के पहले जब हम भवरोग से पीड़ित हैं, इस दुनिया में भटकते हैं, तभी क्या चाहिए। तो उस परिस्थिति में हमें ज़रूर, हमें ऐसे भक्तों की संग की ज़रूरत है जिस संग में हम प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं। जैसे एक नन्हा मुंडा बच्चा जो होता है ना, छोटा बच्चा, जैसे 6 महीने का, 1 साल का जो बच्चा होता है, ऐसे बच्चे 5 साल तक उनको बहुत प्रेम की ज़रूरत है। जैसे माता जो स्तनपान कराती है, आलिंगन देती है बच्चे को, चुंबन देती है, ऐसे ही बच्चा बड़ा होता है धीरे धीरे धीरे। और अगर बच्चा कुछ हाथ में 2 साल 2.5 साल में हाथ में एक चाक पीस लेकर स्लेट में ऐसे गोल गोल घुमाता है, वो उसको माँ बोलती है ओम लिखा है मेरे बच्चे ने, मैंने देखा, एक माता बोल रही थी ओम लिखा है मेरा बच्चा, देखा स्लेट में ऐसे हो तो ऐसे ऐसे सर्कल बनाया वो। ऐसे माँ उसको एकदम प्रोत्साहन देती है, कुछ ना किए करने के बावजूद भी वो बोलती है कि किया है। जैसे एक 2.5 साल के बच्चे को माँ बाप ने लिखा है हमारे मंदिर में, तो माता पिता दंडवत कर रहे थे और बच्चा पिताजी को बोला बाबा, ऐसे बोला तो माता बोल रही है प्रभुपाद बोल रहा है मेरा बच्चा, बाबा बोल रहा है उसका माँ। देखिए प्रभुपाद, ये लोग सोच रहे हैं कि वो प्रभुपाद को देखकर बोल रहा है बाबा बोल रहा है, वो ऐसे सोच रहे हैं। तो आप लोगों ने देखा होगा कि माँ बाप इतना इनकरेज करते हैं बच्चे को, वो कुछ भी ना करने के बावजूद भी। तो इस तरह 4-5 साल तक बच्चे को ऐसे प्रोत्साहन की ज़रूरत है, ऐसे है ना। और उसके बाद 5 से 12-13 तक
एक बच्चे को उपदेश चाहिए, तो ज़्यादातर उपदेश उनको पिताजी से मिलता है। पिताजी बोलते हैं स्कूल जाओ, कॉलेज जाओ, पढ़ाई करो, ट्यूशन के लिए जाओ, इसको सीखो, उसको सीखो, तो मार्गदर्शन देते हैं पिताजी। तो बच्चा सब लेता है, ये मत करो, वो मत करो, क्या करो क्या मत करो, दोनों बता देते हैं, बढ़ता है। उसके बाद जब 12-13 साल हो जाता है, बड़ा हो जाता है, तो उसके बाद पिताजी का प्रेम उसको कैसे प्राप्त होता है, पिताजी उसको चैलेंजेस देते हैं। उसके लिए कुछ, जैसे मेरे पिताजी, मैं पॉलिटेक्निक में भर्ती हुआ तो पहले दिन जाकर आया कॉलेज, मेरे पिताजी बोले कि देखो तुमको फ़ी मैं नहीं दूंगा, बोला उन्होंने, तुमको कॉलेज में भरने के लिए फ़ी नहीं दूंगा। तो मैंने फ़ी नहीं देंगे तो मैं पढ़ाई कैसे करूँगा, वो बोले लर्न वाइल यू अर्न, ऐसे बोला उन्होंने, तुमको पढ़ाई भी करना पड़ेगा अर्न भी करना पड़ेगा। तो मैंने बोला अर्न का मतलब क्या, हमें मुझे नौकरी लेना है क्या बाहर, वो बोले नहीं नहीं तुम कुछ बिजनेस शुरू करो, उसको चला कर प्रॉफिट प्राप्त करके उसको फ़ी भर्ती करो कॉलेज में। तो उन्होंने पूछा मुझे तुमको क्या बिजनेस शुरू करना है बोलो, तो मैंने बोला एक हफ्ता सोचता हूँ। सोच कर मैं आकर बोला कि उस टाइम मैं टाइपराइटिंग सीखता था, तमिल टाइपराइटिंग, हिंदी टाइपराइटिंग, इंग्लिश टाइपराइटिंग, सब तीनों में लोअर हायर हाई स्पीड सब किया था। तो क्योंकि तो पिताजी को बोला ये तो टाइपराइटिंग आता है हमको, अच्छा मैं एक टाइपराइटिंग इंस्टीट्यूट चालू करूँगा बोला मैंने। तो उन्होंने बोला कितना पैसा चाहिए बोलो, तो मैंने कैलकुलेट करके बोला 6 मशीन टाइपराइटर खरीदा मैं। पिताजी को बोला कि 6 मशीन के लिए इतना पैसा चाहिए, वो बोला कि बाकी अभी मैं लोन दे रहा हूँ तुमको, वापस लौटाना पड़ेगा तुमको। ऐसे दी हमको लोन दिया, मैं टाइपराइटर खरीदा, 5-6 लोगों को लगाया मैं काम में, मैं खुद भी करता था प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स वगैरह और वो भी करते थे, उसमें जो पैसा कमाया उसको भर्ती करते थे हम पॉलिटेक्निक में। तो लेकिन मुझे इतना अच्छा लगा वो चैलेंज जो उन्होंने दिया, उनका पूरा का पेनी टू पेनी पैसा वापस भी लौटा दिया, प्रॉफिट भी दिया उनको उसके बाद, और मेरा कॉलेज का भर्ती भी हो गया पैसे। और मैं बड़े होने के बाद पिताजी बोला देखो तुम्हारे कॉलेज का फ़ी क्या बड़ी बात है, मैं पे कर सकता था लेकिन मैं सिखाना चाहता था तुमको, हैं इस तरह से खुद के पांव पर खड़े होने के लिए सीखना चाहिए, हैं क्योंकि वो करोड़पति थे फिर भी ऐसे सिखाया उस समय, इस तरह उन्होंने सिखाया, इसलिए मैं पुणे आकर अध्यक्ष बन गया, मंदिर गया, मंदिर उधर चला रहे हैं, अनेक इधर भी अलग अलग लोगों को भेज रहे हैं चैलेंजेस देने के लिए, क्योंकि पिताजी से सीखा वो। तो बच्चे को बड़े होने के पिताजी का प्रेम कैसे आता है, चैलेंजेस के रूप में आता है। लेकिन जब बच्चा छोटा होता है, 3-4 साल का होता है, उसको ज़्यादा प्रेम की ज़रूरत होता है, उसका एकदम हाथ पैर बहुत कोमल होते हैं। अगर एक छोटे 3 वर्ष के बच्चे को बुलाओ, बोला ए मार्केट जाकर कुछ लेके आओ, वो ऐसे देखे क्या बोल रहे हैं, उसको समझ में नहीं आएगा उसको, हैं क्या मार्केट जाने के लिए तैयार है क्या वो, छोटा बच्चा मार्केट जाने के लिए 10-12 साल होगा उसको बाहर जाने के लिए। इसलिए आप देखेंगे जैसे अगर कोई नारियल का पेड़ चढ़ते हैं ना, शुरुआत में मदद की ज़रूरत है उनको, उसके बाद वो अपने आप चढ़ते हैं ऊपर। इस तरह माता की प्रेम पहले चाहिए, उसके बाद पिता का प्रेम एक चैलेंजेस के रूप में आता है। पिताजी चैलेंजेस देते हैं, जब चैलेंजेस में आप अगर आपको विजय प्राप्त होता है तो अप्रिसिएशन देते हैं, ही गिव्स अ पैट ऑन द बैक, और उससे भी बड़ा चैलेंज देंगे आपको ऐसे। इस तरह प्रभुपाद जी अब देखेंगे, प्रभुपाद जी ने भी शुरुआत के दिनों में खुद ही पकवान बनाकर दिया भक्तों को, उनके प्लेट की सफाई किया। जब भारत आकर उधर वापस लौटे अमेरिका, भक्तों के लिए एक लंबा रील ये लेके गए कपड़े, तो इतना लंबा कपड़ा एक ट्रंक के अंदर डालकर प्रभुपाद जी लेके गए थे। सब भक्त लोग अपना अपना धोती लेकर काटते थे, माताएं भी उसी कपड़े को लेकर साड़ी के रूप में पहन लिया, माताओं ने भी ऐसे। तो प्रभुपाद जी ने ऐसे लंबे कपड़े लेके गए थे भक्तों को, इधर से तिलक भी लेके गए थे, तिलक के बड़ा टुकड़ा लेकर गए थे उधर। तो भक्त लोगों ने सोचा कि देखो स्वामी जी हमारे लिए कितना परिश्रम कर रहे हैं, धोती लेके आ रहे हैं, तिलक लेके आ रहे हैं, कुकिंग कर रहे हैं हमारे लिए, और हर छोटे छोटे चीज़ सिखाते थे प्रभुपाद जी, मुख कैसे धोना है इस तरह। तो अनेक भक्तों को छोटे छोटे चीज़ मालूम नहीं था, तो जिस तरह बच्चों को माता पालन पोषण करती है ऐसे उन्होंने ध्यान दिया था उनको। और अगर कोई थोड़ा भी कुछ छोटा भी सेवा करता था उसको प्रभुपाद जी बड़ा करके बोलते थे। एक दिन क्लास दे रहे थे ऐसे प्रभुपाद जी, तो एक हिप्पी आ गया अंदर, वो आवाज़ करने लगा, प्रभुपाद बोले ए बैठ जाओ
बैठ नहीं रहा था वो, बाथरूम में जाकर देखा कि उधर टिश्यू पेपर नहीं है, तो बाहर जाकर टिश्यू पेपर आकर डाला। तो प्रभुपाद ने भक्तों को बोला, देखो उसका सेवा भाव, टिश्यू पेपर नहीं करके देकर भी टिश्यू पेपर डाल रहा है। ये इस तरह हर एक जीव के अंदर सेवा भाव है, ऐसे प्रभुपाद जी ने उनको सिखाया। इस तरह आप देखेंगे भक्तों के छोटे छोटे सेवा को भी देखकर प्रभुपाद जी ने प्रशंसा की। उस तरह प्रशंसा को पाकर भक्त लोगों के अंदर एक इच्छा हुआ कि प्रभुपाद जी के लिए मैं कुछ करूँ। ऐसे ऐसे भक्त लोग धीरे धीरे बड़े हो गए। उसके बाद जब भारत वापस लौट आए प्रभुपाद जी, इधर जुहू मंदिर में तमलकृष्ण महाराज और इस वाले गिरिराज महाराज दोनों मिले प्रभुपाद जी को। प्रभुपाद ने उनको पूछा, व्हाट इज द यूज ऑफ योर बीइंग अमेरिकन इफ यू कैन नॉट डू समथिंग ग्रेट, ऐसे पूछा उन्होंने। आप अमेरिकी लोग होकर तुम्हारा मतलब क्या है अगर तुम कुछ बड़े चीज नहीं करते तो भारत में? तो वो लोग तुरंत, उनको लगा कि हम अमेरिका से आए हैं, हम कुछ तो करना चाहिए हमको, कुछ तो करके दिखाना चाहिए। पूछा उन्होंने, क्या चाहिए? बोले प्रभुपाद, हम कर देंगे। प्रभुपाद ने बोला कि क्रॉस मैदान का फेस्टिवल आप लोग आयोजन करना चाहिए। देखो हर दिन 20,000-25,000 लोग आना चाहिए, तो 10 दिन का कार्यक्रम किया वो लोगों ने, पैसा भी कलेक्ट करके एकदम बड़ा मैनेजमेंट करके 20-25,000 लोग आने लगे रोज। ये चैलेंज है। तो अमेरिका में भक्तों को प्रभुपाद ने बोला कि देखो आप लोग बड़ा बड़ा बात करते हो, क्या आप रथ यात्रा अरेंज करोगे सैन फ्रांसिस्को में सड़कों में? तो उन दिनों में रथ यात्रा कभी नहीं हुआ था अमेरिका में। तो भक्त लोग जाकर बोले कि हम परमिशन लेकर आएंगे, बड़ा रथ बनाया है। तो रथ यात्रा किया, बड़े हजार हजारों लोग भाग लिया उसमें, ये भी चैलेंज है। इस तरह प्रभुपाद ने तमलकृष्ण महाराज को देखा कि बड़े बुद्धिमान हैं, बड़े शक्तिशाली हैं, महान भक्त हैं। तो उनको अमेरिका में बोला कि तुम सारे अमेरिका में किताबों का वितरण करना चाहिए। तो वो 6-7 ग्रेहाउंड बसेस बोलते हैं उसको, लंबा बस, एकदम मोटा और लंबा बस, ग्रेहाउंड बसेस, उसमें ये भी होता है, अल्टर रूम होता है और किताबें होते हैं। तो सारे अमेरिका में जाकर लाखों लाखों किताब वितरण हुआ उसके द्वारा। लेकिन क्या करते थे तमलकृष्ण महाराज, एक मंदिर में जाते थे और उधर एक भागवतम क्लास देते थे। बोलते थे ब्रह्मचारियों को, मंदिर के चार दीवारों के अंदर तुम रहते हो तो कुछ काम का नहीं हो। तो असली तुम भक्ता का मतलब है बाहर जाकर किताब वितरण करना चाहिए। तो क्लास के बाद सब ब्रह्मचारी उनको घेर लेते थे, बोलते थे आप बताइए हमको क्या करना चाहिए। बोलते थे हमारे बस में आ जाओ हमारे साथ, अपने बस में डालकर लेके जाते थे वो। सब अध्यक्षों ने शिकायत किया प्रभुपाद जी को, प्रभुपाद जी हमारे मंदिर खाली हो गए, सब भक्तों को लेकर गए। तो तमलकृष्ण महाराज को प्रभुपाद ने बोला अभी तो हमें अमेरिका छोड़कर भारत आ जाओ। तो भारत आ गए। तो प्रभुपाद ने बोला उनको, देखो इस तरह करना नहीं चाहिए तुमको, मंदिर में भी कुछ भक्त रहना चाहिए, सेवा रहता है मंदिर में। तो तमलकृष्ण महाराज बोले, क्या बोल रहे हैं प्रभुपाद जी, अगर हम भक्तों को लेकर नहीं जाएंगे तो किताब वितरण कैसे होगा? अगर किताब वितरण नहीं होता तो कुछ काम का नहीं है, वेस्ट ऑफ टाइम, इट्स बेटर टू गो एंड प्रीच इन चाइना, ऐसे बोले वो। प्रभुपाद ने तुरंत पकड़ लिया, क्या बोला चाइना, ठीक है तुम जाओ अभी चाइना जाओ। वो बोले नहीं नहीं प्रभुपाद ऐसे ही मजाक में बोल दिया। प्रभुपाद ने बोले, तुमने मजाक से बोला, मैं मजाक में नहीं बोल रहा हूँ, अभी मैं बोल रहा हूँ तुम जाओ चाइना, ऐसे बोला। जो तीन देश में, क्योंकि प्रभुपाद बोले कि चाइना के लोगों को प्रचार करना बहुत मुश्किल है, चाइनीज पीपल विल बी द लास्ट पीपल टू बिकम डिवोटीज बट दे विल बी द बेस्ट डिवोटीज, ऐसे बोले प्रभुपाद जी। तो चाइना में जाकर प्रचार काम शुरू करके आजकल बहुत प्रचुर मात्रा में प्रचार हुआ है चाइना में, हजारों भक्त हैं उधर। लेकिन चाइना में उनका फार्मूला क्या है, जब सुअर बड़ा हो जाएगा उसको काटो बोलते हैं। कोई भी धर्म के लोग उधर आकर ज़्यादा प्रचार कर देते हैं उनको काटेंगे, बहुत बड़ा हो जाए, इसलिए वो लोग क्या कर, तमक्ष मन क्या बोला, इसलिए सुअर बड़ा होने मत दो, पॉकेट पॉकेट में छोटा छोटा सुअर बनाओ, अपने अपने बस में थोड़ा मोटे होते रहेंगे वो, ऐसे हैं। बहुत कुछ आइडिया बनाया, स्ट्रैटेजी बनाकर प्रचार काम किया उधर उन्होंने ऐसे। तो बोलेंगे मतलब क्या है, हम लोगों को हमारे ऊपर कोई ऐसे वैष्णव से हमें मार्गदर्शन लेना चाहिए जिनसे शुरुआत के दिनों में हमें प्रेम मिलता है और आगे के दिनों में हमें चैलेंज मिलता है, और हम इस तरह से मजबूत हो जाते हैं अपने भक्तिमय सेवा में, और हम भक्तिमय सेवा में रुचि लेंगे लेना चाहिए, भौतिक पदार्थों में नहीं, भौतिक पदार्थों से ऊपर उठकर। इसके लिए हम भगवान को देखने के लिए ऐसा नहीं कि हम खुद की भक्ति से ही हम भगवान को देखेंगे, खुद की भक्ति के साथ
भगवान के भक्तों के बीच में जब प्रीति लक्षण होता है उससे प्रभावित तो होकर भगवान प्रकट होते हैं। आप देखेंगे पंचपांडवों में मतभेद होने के बावजूद भी एक दूसरे को आदर देते थे, मानते थे और भगवान की बात पकड़कर चलते थे पांडव लोग। इस तरह हम लोग भी, हम भक्तों के समूह में आकर रहते समय, अभी मैं सीनियर एंड जूनियर वर्सेस जूनियर उसके संबंध में बोला अभी तक, इस तरह से सम भक्तों के बीच में किस तरह का संबंध होता है, उस संबंध से भगवान प्रभावित होते हैं। अगर भगवान देखते हैं कि भक्तों के बीच में, जैसे भगवान खुद ही बताते हैं, मत चेता मत गत प्राणा बोधयंत परस्परम कथयंतश्च माम नित्यम तुष्यंति च रमंति च, बोलते हैं कि भक्त लोग जब साथ में आते हैं देखते हैं कि अरे ये भक्त में देखो कितना दृढ़ता है, अरे ये भक्त में देखो कितना नम्रता है, ये भक्त में देखो कितना उत्साह है, ये भक्त देखो इतना शांत है, धैर्य रखता है हमेशा, और ये भक्त देखो कितना कठोर परिश्रम करता है, पसीना छूटता है। इस तरह भक्त लोग साथ में आकर भगवान की कथा करने से क्या होगा, एक दूसरे को देखकर वो प्रेरणा लेंगे। लेकिन अगर भक्त लोग द्वीप बन जाते हैं, अलग अलग द्वीप, आप अपनी दुनिया में, मैं मेरे दुनिया में, इससे क्या होगा, भक्त लोग एक दूसरे के बारे में उनको समझावट नहीं होगा। जब समझावट नहीं होता है आदर भी नहीं होगा एक दूसरे के लिए, और सिर्फ हम भौतिक दृष्टिकोण से उनको देखेंगे, ऑफिशियल रूप से हम देखेंगे उनको। भक्तों को देखे, दक्ष प्रजापति ने शिव जी को अपने दामाद करके सोचा, लेकिन शिव जी को वैष्णवानाम यथा शंभु वो दृष्टिकोण से नहीं देखा क्योंकि वो भौतिक दृष्टिकोण से देखा हो। इस तरह हम भी भक्त लोग साथ में आकर कथा नहीं पढ़ेंगे सुनेंगे, हम एक दूसरे को ऑफिशियल रोल से देखेंगे, तुम वो डिपार्टमेंट का है, ये डिपार्टमेंट का है, ये हमारा डिपार्टमेंट, ये हमारा, ये मेरा मेरा, तेरा तेरा, इस तरह का झगड़ा होगा भक्तों के बीच में। लेकिन अगर साथ में आकर हम कथा करते हैं तो हर एक भक्त एक दूसरे की महत्ता, एक दूसरे की महिमा, एक दूसरे भक्त के अंदर अच्छे गुण क्या हैं उसको देखकर जब आदर देते हैं तब भगवान उससे प्रभावित होते हैं, ऐसे वातावरण से कि यह भक्त, सब भक्तों के बीच में आदर है, विश्वास है, प्रेम है, प्रीति लक्षण है, इसको देखकर ऐसे भक्तों के संग में भगवान अवतरित होते हैं। जैसे अद्वैत आचार्य प्रभु अपने सब वैष्णवों को साथ में लाकर वो क्या करते थे, कथा करते थे, भागवत का कथा करते थे, उस समय भगवान गौर सुंदर एक छोटे बच्चे के रूप में अपने भाई विश्वरूप को बुलाने के लिए आते थे वो, हाँ, तो सब वैष्णव सुंदर गौर सुंदर को देखकर ये एकदम प्रभावित होते थे ऐसे। लेकिन गौर सुंदर उधर प्रकट क्यों हुए, क्योंकि भागवत कथा होता था उधर भक्तों के बीच में। इस तरह भक्तों के बीच में जब भागवत कथा अच्छा होता है भगवान प्रकट होते हैं, इसलिए भक्त लोग इस्कॉन को एक भौतिक संस्था के रूप में नहीं देखना चाहिए, लेकिन इस्कॉन को अपने घर के रूप में देखना चाहिए, और इस्कॉन के भक्तों को एक दफ्तर खाने में काम करने वाले कुछ कामगार के रूप में नहीं देखना चाहिए, लेकिन एक घर में ही रहने वाले सदस्यों के रूप में, जैसे माता हैं, पिता हैं, भाई बहन बंधु, ऐसे देखना चाहिए एक दूसरे को। और संस्था में कानून हो सकते हैं, विधि विधान हो सकते हैं, लेकिन अंततोगत्व हम लोग गोलोक वृंदावन के हैं जो आत्मा के लिए असली घर है। तो प्रभुज बोला इस्कॉन इज नॉन डिफरेंट फ्रॉम गोलोक, गोलोक वृंदावन और इस्कॉन में कुछ फर्क नहीं है। तो हमें भौतिक दृष्टिकोण को त्याग कर आध्यात्मिक दृष्टिकोण को अपनाने से हम लोगों के साथ संबंध जोड़ सकते हैं। एक लास्ट चीज़ बोलकर मैं प्रवचन को विराम दूंगा। यू कैन रिमेंबर द 3T फार्मूला, टाइम, टॉक, टच। हम प्रीति लक्षणों को अगर बढ़ाना हो भक्तों के बीच में, फर्स्ट थिंग इज टाइम, वी शुड बी विलिंग टू गिव टाइम। मैं जिन भी भक्तों के साथ मैं संपर्क में हूँ उनको बोला है, मैं कभी भी तुम मुझे फ़ोन कर सकते हो, कभी भी मुझे ईमेल लिख सकते हो, तुरंत मैं आपको जवाब दूंगा, एक ही दिन में, दो ही दिन में, ऐसे मैं, इसका मतलब है आई एम अवेलेबल फॉर यू, आई एम अवेलेबल फॉर सर्विंग यू, बिकॉज यू आर डूइंग गुड वर्क ऑफ प्रभुपाद मिशन, तो मैं आपके लिए मौजूद हूँ, अवेलेबल हूँ। तो जो भी लोगों को कल्टिवेट करना चाहते हैं उनको दिस एटीट्यूड इज़ वेरी वाइटल। यू शुड नेवर से नो आई एम वेरी बिजी, आई हैव नो टाइम।
तो कोई कल्टिवेट नहीं कर पाएंगे किसी को हम. वी शुड बी रेडी टू गिव टाइम एंड बी अप्रोचेबल, बी अवेलेबल. दैट इज एक्चुअली द एस्पेक्ट ऑफ टाइम. एंड सेकेंड टॉक का मतलब है, व्हाट इज दिस टॉक. एक्चुअली डिवोटीज शुड कम्युनिकेट विथ ईच अदर. भक्तों को एक दूसरे के साथ बातचीत करना चाहिए और ऐसा बात होना चाहिए कि कुछ भी मन में रखना नहीं चाहिए, बोल देना चाहिए. देखिए दक्ष प्रजापति ने मन में रखा था कुछ, बाद में उधर सभा में आकर निंदा कर दिया शिव जी को. इसके बदले अच्छा है कि मन में ना रख तो ये बोल दो और पूछताछ कर लो, कम्युनिकेट कर दो. देयर इज अ सेइंग, ए बार्किंग डॉग डजंट बाइट, इट इज सेड. दैट मीन्स अ बाइटिंग डॉग डजंट बार्क. अंडरस्टैंड. ये बार्किंग डॉग डजंट बाइट दे से, व्हाई, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट. अगर कोई बोल देता है तुरंत तो इस तरह का हो सकता है कि कोई सोचेंगे कि ऐसे बड़बड़ बोल देता है ऐसे. फिर भी बोलते समय थोड़ा छुप जाएगा हमको, लेकिन कम से कम हम क्लैरिफाई करेंगे उसको. लेकिन बोले बिना रखता है, अंदर अंदर रखता है, बाद में निकालता है, एक बड़ा विस्फोट निकाल करता है, वो अच्छा नहीं है. इसलिए टॉकिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर यू आर डिसटिस्फाइड विथ एनीबडी, गो टू दैट पर्सन एंड से, प्रभु आप ऐसा ऐसा बोला, आप ऐसा ऐसा किया, हम नाखुश हैं उससे, आप जवाब दीजिए, जवाब चाहिए हमको. इस तरह मन खोल कर बात करना, दैट इज टॉक. उससे संबंध बढ़ता है अच्छा, क्योंकि हो सकता है कि आपका कुछ गलत फहमी है दूसरे भक्त के बारे में, लेकिन बोलने से गलत फहमी क्लियर हो जाता है. थर्ड वन इज टच. टच का मतलब क्या है, हमें हमारे जीवन में ऐसे कुछ भक्तों के साथ आदान प्रदान हो जिससे हम दूसरे भक्त के बर्ताव से हमारे हृदय टच हो जाए. टच में पॉजिटिव टच, नॉट नेगेटिव टच. पॉजिटिव टच का मतलब है कोई आपके लिए कुछ सेवा किया है, आप उसको थैंक यू बोलते हो, आप अपेक्षा किए बिना आपको किसी ने किया है. आप ज़रा सोचिए पिछले 6 महीने में 3 महीने में किसी भक्त के साथ ऐसे प्रेममय आदान प्रदान हुआ क्या आपका, क्योंकि उस भक्त ने आपके लिए कुछ किया और आपने थैंक यू बोला, नहीं तो आपने किया उसने थैंक यू बोला, तो सद्भावनाएँ उठते हैं उससे. इफ समबडी हैज डन अ हार्ट टचिंग डीलिंग विथ यू, either in terms of appreciation or thankfulness or service, you think about it, who has done and how. So these things are very important for encouragement hamare jeevan mein. Bhaktalon ko ek dusre ko protsahan dena chahiye aur wo hriday sparshi hona chahiye. To in teenon ko apnane se bhakton ke beech mein priti lakshan badhega. Aur we have to give up material outlook, bhautik drishtikon ko chhodkar आध्यात्मिक दृष्टिकोण को अपनाना चाहिए. और भक्तों को हम जज नहीं करते हैं, हम जजमेंट नहीं करते हैं, जैसे नेकेड पिंचो परसेप्शन है. पहले कुछ भक्त ऐसा था, ऐसा नहीं कि ऐसा ही रहेगा हमेशा के लिए. लोगों में परिवर्तन आता है, सुधर जाते हैं लोग, सबक सीखते हैं. इसलिए हमें विश्वास रखना चाहिए कि भक्त लोगों का भी प्रगति होता है भक्ति में. जैसे अगर हमारा प्रगति होता तो उनका क्यों नहीं होगा, है ना, सबका होता है. इसलिए हम लोग अपने परसेप्शन को छोड़कर भक्तों को आदर दे, सम्मान दे, प्रेम करे, आदान प्रदान करे, एक दूसरे से मन खोल कर बात करें और एक दूसरे को सहायता करें, साथ में आकर भागवत पढ़े, चैतन्य चेतामृत पढ़े और इस तरह प्रीति लक्षण को बढ़ाए. और ऐसे भक्तों के, देखिए भगवान ने जब गोपियों को छोड़कर गया ना भगवान ने, अब वापस लौटाने के बाद भगवान ने बोला, हे गोपियों आप लोग गर्वित हो गई थी कि मैं सिर्फ आपके साथ हूँ, आपके गर्व को खंडन करने के लिए मैं इस तरह प्रस्थान हो गया. वो ये कारण बोला भगवान ने. दूसरा कारण बोला उन्होंने, जब मैं आपके साथ था हर एक गोपी के साथ, आप लोग एक दूसरे को भूल गई, आपका आपस में संबंध नहीं था, आप दूसरे गोपियों के बारे में सोचे कि वो मेरे से नीचे है और उससे मैं बड़ी हूँ क्योंकि मेरे साथ कृष्ण है, इस तरह आप सोच रही थी. और आपके बीच में ये हो गया था, आप अलग हो गए थे. लेकिन जब मैं गायब हो गया, आप सब रो रही थी और एक दूसरे के साथ आ गई, साथ आकर आप साथ में रोने लगी गोपी गीतम गाते हुए. आप लोगों को साथ में जोड़ने के लिए मैं अनुपस्थित, मैं प्रस्थान हो गया, ऐसे बोले भगवान. आई डिसअपियर्ड फ्रॉम यू सो दैट यू ऑल विल अगेन बिकम इन अ कोऑपरेटिव विथ ईच अदर. सो देवर ऑल लाइक वी से ऑल ऑफ दम आर मिसरेबल, सो इन मिसरेबल पोजिशन दे बिकेम क्लोज टू ईच अदर एंड ऑल्सो दे गेव अप देयर फॉल्स प्राइड ऑल्सो. इस तरह
भगवान ने उनको बोला। इसका मतलब क्या, भगवान ये चाहते हैं कि भक्त लोग गर्व को त्याग दे, हाँ, दूसरा चाहते हैं कि वो सहयोग करते हुए भक्ति करें, हाँ, एक दूसरे को सपोर्ट देते हुए भक्ति करें। जिधर भी वो होता है भगवान का उपस्थिति हो जाता है उधर, इमीडिएटली लॉर्ड कम्स देयर। नोबडी शुड डिस्प्ले देयर फॉल्स ईगो इन फ्रंट ऑफ अदर्स, और कोई भी ये दिखाना नहीं चाहिए क्या है, मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, हाँ, मैं खुद कर लूँगा अपने आप, हाँ, मैं सक्षम हूँ अपने आप में। इस तरह अगर कोई दिखाता है तो वैष्णव नहीं है वो, हाँ, दैट इज़ नॉट अ वैष्णव टेंडेंसी, दैट इज़ एक्चुअली अ मायावादी टेंडेंसी और योगी टेंडेंसी, करेक्ट ना। तो हम अपने इसको छोड़कर अहंकार, इसको छोड़कर हम लोग प्रीति लक्षण का प्रैक्टिस करते हैं तो भगवान ज़रूर आकर्षित होंगे भक्तों के समूह में, और भगवान के पदकमलों को हर भक्त देख पाएंगे। ग्रंथराज श्रीमद्भागवतम की, श्रील प्रभुपाद की, गौर भक्तवृंद की, गौर भक्तवृंद की।